ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਰਹਿਣ ਦੇ, ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਲ ਉਹ ਚੱਲ ਪਰਦੇਸੀਆਂ, ਤੂੰ ਬੋਲ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਬੋਲ, ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਰਹਿਣ ਦੇ, ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਰਹਿਣ ਦੇ। ਵੇਖਣ ਦਾ ਚਾਹ ਸਾਨੂੰ ਮੁੱਖ ਪਰ ਸਖੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋ ਚੱਲ ਪਰਦੇਸੀਆਂ, ਤੂੰ ਬੋਲ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਬੋਲ, ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਰਹਿਣ ਦੇ, ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਰਹਿਣ ਦੇ। ਤਨ ਪਰਦੇਸੀਆ ਤੂੰ ਬੋਲ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਬੋਲ, ਐਸਾ ਕੈਸੇ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ ਕਿ ਸੁਬਹ ਸਵੇਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੋ ਔਰ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਰਵਤ ਵਲੀਮ ਔਰ ਕੁਛ ਬਾਤਾਂ ਹੋ ਸਕੇ, ਤੋ ਹਮ ਤੋ ਬੋਲੇਂਗੇ ਹੀ। ਔਰ ਅਭੀ ਆਪਨੇ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵੀ ਸੁਣਾ, ਇਸ ਮੁਤਾਲਿਕ ਵੀ ਬਾਤ ਹੋਗੀ, ਮਗਰ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਬਾਤ ਹੋਗੀ ਉਸ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਕੀ ਜੋ ਸੁਬਹ ਸਵੇਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਆਗਾਜ਼ ਕਾ ਹਿੱਸਾ ਰਹਤੀ ਹੈ। ਉਸਮੇ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸੀਰਤ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਹੈ ਜੋ ਸੀਰਤ ਸੇ ਵਾਕਿਫ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ। ਹਮਾਰੇ ਹਾਂ ਅਲਮੀਆ ਯੇ ਹੈ, ਹਮਾਰੇ ਹਾਂ ਮਿਆਰ ਯੇ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਵੋ ਦੋਸਤੀ ਕਾ ਹੋ, ਮੁਹੱਬਤ ਕਾ ਹੋ, ਯਾ ਕਿਸੀ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਾ ਇੱਕ ਮਿਆਰ ਜਬ ਹਮ ਤੈਅ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਉਸ ਮਿਆਰ ਮੇ ਹਮ ਤੈਅ ਕਰਤੇ ਹੈ ਉਸਕੀ ਸੂਰਤ ਕੋ, ਕਿ ਵੋ ਦੇਖਣੇ ਵਾਲਾ ਸ਼ਖਸ, ਸਾਹਮਣੇ ਨਜ਼ਰ ਆਨੇ ਵਾਲਾ ਸ਼ਖਸ ਕਿਤਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ। ਕਹਤੇ ਕਿ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਆਪਕੀ ਆਂਖ ਮੇ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਪਕੋ ਹਰ ਵੋ ਸ਼ਖਸ ਨਜ਼ਰ ਆਤਾ ਹੈ ਜੋ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਹਮਾਰੇ ਹਾਂ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਮਾਰੇ ਹਾਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਕਾ ਮਿਆਰ ਸਿਰਫ ਸੂਰਤ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਮਗਰ ਕਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਸੂਰਤ ਨਹੀਂ ਸੀਰਤ, ਕਭੀ ਆਪ ਕਿਸੀ ਇਨਸਾਨ ਕੇ ਕਿਰਦਾਰ ਪਰ ਜਾਈਏ, ਉਸਕੀ ਸੀਰਤ ਪਰ ਜਾਈਏ, ਉਸਕੇ ਅਖਲਾਕ ਪਰ ਜਾਈਏ, ਤੋ ਆਪਕੋ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੋਗਾ ਕਿ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਸ਼ਖਸ ਅਗਰ ਵੋ ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਗਰ ਵੋ ਅੰਦਰੂਨੀ ਤੌਰ ਪਰ ਕਿਤਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ, ਕਿਤਨਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ, ਆਪਕੇ ਲੀਏ ਕਿਤਨਾ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਆਪਕੀ ਦੋਸਤੀ ਕੇ ਕਿਤਨਾ ਲਾਇਕ ਹੈ, ਯਾ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਕਿਸੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਮੇ ਬੰਦੇ ਕੇ ਕਿਤਨਾ ਲਾਇਕ ਹੈ, ਯਾ ਆਪਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਾ ਕਿਤਨਾ ਲਾਇਕ ਹੈ ਵੋ ਸ਼ਖਸ ਜੋ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਹੈ, ਤੋ ਜ਼ਾਹਿਰ ਸੂਰਤ ਕੀ ਬਜਾਏ ਸੀਰਤ ਕਾ ਇੰਤਖਾਬ ਕੀਜੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੂਰਤ ਨਹੀਂ ਸੀਰਤ ਕਾ ਇੰਤਖਾਬ ਕਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਆਪਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਸਾਇਲ ਹੱਲ ਹੋ ਸਕਤੇ ਹੈਂ ਔਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਕ ਕਾਮਯਾਬ ਰਿਸ਼ਤੋਂ ਕੀ ਤਰਫ ਜਾ ਸਕਤੀ ਹੈ। ਜਬ ਹਮ ਰਿਸ਼ਤੋਂ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੋ ਉਨ ਲੋਗੋਂ ਕੇ ਸਾਥ ਰਿਸ਼ਤਾ ਜੋੜਨੇ ਕੀ ਵੀ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਜੋ ਯਹਾਂ ਪਰ ਮੇਰੇ ਇਲਾਵਾ ਸੈੱਟ ਪਰ ਮੌਜੂਦ ਹੋਤੇ ਹੈਂ। ਆਪਨੇ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ, ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਫਾਰੂਕ ਮਿੱਤਰੋ ਸਾਹਿਬ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫਾਰੂਕ ਸਾਹਿਬ। ਅਗਰ ਫਾਰੂਕ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਮੈਂ ਬਾਤ ਕਰੂੰ ਤੋ ਫਾਰੂਕ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਕੋਈ ਪਹਿਲਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਚੈਨਲ ਪਰ ਆਏ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਟੀ ਵੀ ਸਕਰੀਨਸ ਪਰ ਆਪਨੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਦੇਖ ਚੁੱਕੇ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਅੱਜ ਇਹ ਯਹਾਂ ਪਰ ਹਮੇ ਇਹਨੋਨੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਸੇ ਕਿ ਫਾਰੂਕ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਯਹਾਂ ਪਰ ਆਏ ਹੋਏ। ਅੱਛਾ ਫਾਰੂਕ ਸਾਹਿਬ ਮੁਝੇ ਇਹ ਬਤਾਏ
कि जब हम गाने की बात करते हैं तो सबसे पहले ये सवाल होता है कि कितना अरसा हो गया आपको गाना गाते हुए, कितना वक्त हो गया। मैं ये पूछूंगी कि इस गाने को गाते हुए आपको मुश्किलात कितनी आई हैं, सबसे पहला मैं ये सवाल करूंगी, क्योंकि गाना गाने के लिए हर कोई, कोई बाथरूम सिंगर भी होता है, कोई दोस्तों में बैठ के गा लेता है, कोई अपनी यूनिवर्सिटी की कैंटीन में खड़ा होकर गा लेता है, तो आपको कितनी मुश्किलात फेस करनी पड़ी हैं किसी भी प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए? बड़ा अच्छा आपने सवाल किया। मुश्किलात कहने का मतलब ये कि घर से वो होता ना कि सपोर्ट होती है, वो ज़्यादा नहीं मिली। अक्सर ऐसा होता है, क्रिटिसाइज ज़्यादा किया है, तो मैंने कहा नहीं, मैंने अपना काम करना है, आप जो मर्जी कहें। अच्छा, तो वो बजाय कुछ अप्रिशिएशन की बजाय वो थोड़ा सा ये सिलसिला चलता रहता है, लेकिन ये कि बस बातें सुननी पड़ती है थोड़ी सी। ठीक है, तो फोकस अपने काम पे, तो मुश्किलात तो यानी आप जुड़े रहे उस पैशन से जो अल्लाह ताला ने, खूबसूरत आवाज़ बड़ी खूबसूरत आपने सुनी भी कि हम देखते हैं कि बहुत सारी आवाज़ें हमें सिर्फ मेलोडी के साथ नज़र आती हैं, बहुत सारी आवाज़ें दब जाती हैं उस म्यूज़िक के अंदर जो सिंगर परफॉर्म करने की कोशिश कर रहा होता है, मगर यहाँ पर हमने देखा कि सिर्फ एक हल्की सी म्यूज़िक की आवाज़ के अंदर फारूक साहब ने अपनी आवाज़ का जादू जगाया। तो ये आवाज़ का जो जादू है ये हम सुनते रहेंगे, मगर इसके साथ साथ चूँकि बेहतरी की तरफ हम लोग जा रहे हैं, चूँकि अच्छे मौसम की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि हमारे चेहरों के ऊपर भी ताजगी आपको नजर आती है सुबह सवेरे, हालांकि सुबह उठना बहुत मुश्किल काम होता है, आप उठें तैयार हों और फिर आएं और फिर यहाँ पर आप लोगों के सामने हम बात करते रहें, आप लोगों के साथ एक रबते में रहें। तो चलिए, चूंकि मौसम भी हमारे खुशगवार और हमारे तरोताज़ा मूड के अंदर अपना बड़ा किरदार अदा करता है, तो चलिए मौसम का अहवाल भी आपके साथ शेयर कर लेते हैं कि मुल्क के बड़े और मुख्तलिफ शहरों का मौसम इस वक्त क्या है। सबसे पहले लाहौर शहर की बात कर लेते हैं, लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 24 और ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री तक जाएगा, बेहतरीन मौसम है। और कल भी हमने देखा था कि लाहौर का मौसम बड़ा शानदार था, मगर ये मुमकिन नहीं है कि सिर्फ लाहौर शहर का मौसम हो, क्योंकि मॉनसून है वो उसके बाद में सिर्फ लाहौर शहर के ऊपर नहीं है, बल्कि इस्लामाबाद का मौसम भी बेहद खूबसूरत है, क्योंकि इस्लामाबाद में भी इस वक्त कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 24 और ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री तक जाएगा। कराची शहर से भी बड़ी मोहब्बत है मुझे, मैंने अपनी ज़िंदगी का एक अरसा गुजारा है कराची शहर में, तो उसका मौसम भी शेयर करते हैं कि वहाँ पर कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 29 और ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री तक जाएगा। रुक करेंगे पेशावर शहर का, वहाँ का डिग्री भी आपके साथ शेयर कर लेते हैं कि कम से कम दर्जा हरारत रहेगा वहाँ पर 26 और ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री तक जाएगा। मुझे लगता है कोयटा ने तो सोचा हुआ है कि कोई ट्रॉफी जीती जाएगी वेदर के हवाले से, क्योंकि इसका मौसम ज़बरदस्त है। कोयटा में कम से कम डिग्री रहेगा 21 और ज़्यादा से ज़्यादा 37 तक जाएगा। हम आपको बताते हैं हमारे सुबह सवेरे पाकिस्तान में हर रोज़ कोई ना कोई एक लेजेंड होता है जो कि सुबह सवेरे पाकिस्तान में एक ख़ास किस्म की रौनक बख्शता है, और आप लोगों की तरफ से बड़ी अप्रिसिएशन भी है कि रोज़ाना की बुनियाद पर सुबह सवेरे पाकिस्तान में हम हीरो पाकिस्तान का इंतखाब करते हैं। यहाँ पर हमारे पास लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरने वाले सलीम अलबेला साहब स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। थैंक यू सो मच सलीम साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, बेहद खुशी हुई हमें ये जान के। हनी अलबेला के नाम से भी सब वाकिफ़ है, आपके नाम से भी सब वाकिफ़ है। जब हम आपके नाम की बात करते हैं, ये कोइंसिडेंट है कि आपने अलबेला आपके नाम के साथ लगा हुआ है सलीम अलबेला, या आपने बाप और बेटे का नाम तो हमने सुना है, एक शागिर्द उस्ताद का नाम भी हमने पहली दफ़ा सुना है? जी हाँ, ये मैंने बकायदा अलबेला साहब की शागिर्दी की थी अलहमरा में, तो मैं वैसे ड्रामे करता था लेकिन मैं अलबेला साहब से बड़ा मुतासर था, तो फिर मुलाकात हुई, उनको ढूँढा, तो फिर उनसे उस्तादी शागिर्दी हुई। उन्होंने ये मुझे कहा था कि बेटा ये काम खुद ही करना होता है, अच्छा, बस बड़ों की रिस्पेक्ट करें तो समझिए आप भी बड़े बन जाएंगे। तो ये क्यों ख्याल आया कि अलबेला साहब का नाम भी आपके साथ होना चाहिए? उन्होंने मेरा नाम रखा था ये। अच्छा, माशाल्लाह, कि आज के बाद आपका नाम सलीम अलबेला है, यानी कि 9 बच्चों के बाद 10वें बच्चे आप थे उनके, जिनका नाम उन्होंने अलबेला अपने नाम के साथ उन्होंने जोड़ लिया। हम तो अदाकारी में अलबेला साहब को देखते रहे हैं, उनकी अदाकारी, चेहरों पर मुस्कुराहटें, और एक लेजेंड, एक हिस्ट्री में हमेशा जिंदा रहने वाला नाम अलबेला साहब का है, तो अदाकारी के अलावा एक उस्ताद की हैसियत से हमारे साथ शेयर करें, एक उस्ताद कैसे थे वो, एक इंसान कैसे थे वो, और उनका अखलाक, उनकी बातें, उनकी ज़िंदगी कैसी थी? वो इंसान तो बहुत ही अच्छे थे, क्योंकि
मैंने देखा कि वो 24 घंटे उनके चेहरों पे ना लोगों के चेहरों पे तो मुस्कुराहटें बखेरते थे, खुद भी हंसते रहते थे। तो जिम्मेदारी बहुत थी उन पे, हाँ। बच्चे थे, बेटियां थी, उनकी शादी, ये बड़ा मसला होता है। लेकिन फनकार की कमिटमेंट होती है पब्लिक के साथ कि उनको इंटरटेन भी करना है लेकिन घर को भी देखना है। लेकिन अलबेला साहब वाकई बहुत जॉली आदमी थे। एक एक फनकार का फन यही होता है, अंदर का गम अंदर रह जाता है और चेहरे जो है ना वो मुस्कुराहट से भर जाते हैं। अच्छा, जब हम इतने बड़ी शख्सियत की बात करते हैं सईम अलबेला साहब, अलबेला साहब का नाम आपके साथ चले उन्होंने जोड़ दिया, जी जी जी, आपके लिए कितना ये बड़ा चैलेंज था कि कितनी अहम और बड़ी शख्सियत का नाम आपसे जुड़ गया है और आपको उनके मैार पे पूरा उतरना है? ये बहुत बड़ी बात थी, मतलब कि इस नाम को ऐसे ही मेंटेन रखना, हाँ। है तो वही है कि हम तो उनके जाहिर है बच्चे हैं, उनके शागिर्द हैं, उनकी दुआ से ही आगे बढ़े हैं। तो लेकिन उसके नाम को साथ साथ चलाते रहे, लेकिन कोई ऐसा काम नहीं किया कि जिसकी वजह से उनके नाम पे कोई धब्बा है, कोई हर्फ आए। तो हम इसी तरह, और फिर मैंने अपने जब ये नादरा का सिस्टम शुरू हुआ ना, शनाख्ती कार्ड का, हाँ। ये जमा कराए जी शनाख्त, पहले ब्लैक एंड वाइट होते थे जी, बिल्कुल। तो मैंने ना अपने तो वो सलीम अलबेला लिख के ना वो फॉर्म भर दिया, अच्छा। और उन्होंने वही नाम मेरा शनाख्ती कार्ड बना दिया, अच्छा। तो अब मेरा जो ना मतलब सही नाम भी, डॉक्यूमेंट्स जितने भी हैं मेरे, वो सलीम अलबेला। क्या बात है, अल्लाह ने देखे, उन्होंने इंतखाब किया और अल्लाह ने आपको हमेशा के लिए वहाँ उस साइड पे लगा दिया। अलबेला साहब का नाम अख्तर हुसैन था, तो हनी का नाम भी मतलब हनी अलबेला नहीं है, अच्छा, उनका नाम हसनैन रजा है। तो ये देखिए अल्लाह ने इज्जत तो आपके हिस्से में रख दी कि अलबेला आपके और डॉक्यूमेंटेड का नाम हो गया। ये कोई एक यादगार वाकया जो अलबेला साहब का आप हमारे देखने वालों के साथ शेयर कर सकें? वो बस वाकया तो बहुत है, लेकिन एक ड्रामा, वो मुल्तान करने गए थे तो उनके एक भाई भी हैं, अपना बहुत अच्छे सिंगर भी हैं, वो उनको उन्होंने अमेरिका में सेटल करवाया था लेकिन वो फिर वापस आ गए। अच्छा, हाँ जी, हाँ जी, तो वो वापस आ गए जी। उनके वापस आने की वजह? वह वजह कहता ही मेरा उसे दिल नहीं लगा। अच्छा जी, उनका वहाँ पे दिल नहीं लगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच सलीम अलबेला साहब, आप यहाँ पे अपना खसूसी और मैं कहूँगी बड़ा वक्त निकाल के सुबह सवेरे हमारे साथ यहाँ पर तशरीफ लाए और सलीम अलबेला साहब ने कुछ अलबेला साहब से मुतालिक हमारे साथ कुछ बातें शेयर की, कुछ किस्से शेयर किए और अपने नाम की वजह जो बहुत सारे लोग नहीं जानते वो भी शेयर किया कि अलबेला नाम इनके साथ क्यों लगा हुआ है। तो जब हम बात करते हैं फ़नकारों की, जिस तरह से फ़न लामहदूद होता है, फ़न की कोई सरहद नहीं होती, वो कहीं भी जाता है, तो ये फनकार इस धरती का हिस्सा है, इस धरती के अंदर ये पैदा हुए और इस धरती को ही उन्होंने मज़ीद खूबसूरत किया अपने फ़न से। एक खूबसूरती वो होती है जो हम अपने आसपास बनाते हैं, एक खूबसूरती ये फ़नकार है जो हमारे इर्द गिर्द बनाते हैं। इन फ़नकारों ने इस खूबसूरती को कहाँ तक फैलाया और मुल्क के कितने हिस्से मज़ीद इन्होंने खूबसूरत किए, इससे मुतालिक भी हमने एक रिपोर्ट आपके सामने शेयर करेंगे, मेरा पाकिस्तान से मुतालिक कि इस सरजमीन ने किस हद तक खूबसूरत फनकार पैदा किए और इस अपनी सरजमीन की खूबसूरती क्या है वो देखिए। शुमार दुनिया के खूबसूरत तरीन दारुल हुकूमतों में होता है। शहर की कुदरती खूबसूरती के साथ वसी सड़कों आसमान से बातें करती इमारतों और चारों सूबों की रंगीनियों को इसकी शान जाना जाता है। हकूमती ऐवानों से लेकर खुले मैदानों तक, मागला की पहाड़ियों से लेकर अदबी और सकाफती सरगर्मियों तक, मीलों फैले सब्जाजार इस शहर का कोई सानी नहीं। पहाड़ियों के दामन में वाकई शहर में कई खूबसूरत मकामात हैं जिनमें से चंद आज हम आपको दिखाते हैं, तो चले चलते हैं। ये है फैसल मस्जिद, जनूबी एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद, दुनिया भर में कमाल फन तामीर के बाइस खास मुकाम रखती है, बल्कि ये दारुल हकूमत का इम्तियाजी निशान भी बन चुकी है। तिकोनी खेमू जैसी इस मस्जिद का अपने पस मंजर में उभरती पहाड़ियों और मुल्हिका वादियों के हुस्न से अजीब राब्ता पैदा किया गया है। चलते हैं अगले तफरीही मकाम की जानिब।
जी अब हम आ चुके हैं एक और तफरीही मकाम पे, इस्लामाबाद के खूबसूरत नज़ारे अपनी दिल फरेबी और दिलकशी के बाइस सबके पसंदीदा हैं, मगर दामने को की तो बात ही कुछ अलग है। जहां से इस्लामाबाद का नज़ारा प्लेट की तरह नज़र आता है, मौसम सरमा में यहां पर आमतौर पर बंदर नज़र आते हैं जिसको लोग काफ़ी हद तक उनके साथ खेलते हैं, उनको खाना पीना डालकर इंजॉय भी करते हैं। खुशगवार मौसम में इस स्पॉट की भी रौनकें अरूज पर बढ़ जाती हैं। शहरी यहाँ टेरेस पर खड़े होकर इस नज़ारा इस्लामाबाद का देखना पसंद करते हैं। दामनेको और मारगला की पहाड़ियों के दरमियान खाई में वाक़ सैदपुर गांव इंसान को मुगलिया दौरे हुकूमत की तरफ ले जाता है। इस गांव की खास बात यह है कि यहां पर मंदिर, गुरुद्वारा और मस्जिद एक ही जगह पर मौजूद है। सैदपुर गांव तारीख का एक फरामोश बाप था, फिर सीडीए ने 2006 में इसकी तारीखी अहमियत को जानते हुए सयाहों के लिए खोलने का फैसला किया। आज यहां पर बड़े बड़े रेस्टोरेंट कायम हैं, जहां पर इस्लामाबाद और रावलपिंडी के शहरी बड़ी तादाद में शाम को पहुंचते हैं और रात गए तक खानों के साथ महजूज होते हैं। वैसे तो इस्लामाबाद में चिड़ियाघर भी है, प्लेलैंड भी, रोज एंड जैस्मिन गार्डन भी और F9 पार्क भी, लेकिन इस वक्त मैं मौजूद हूँ ऐसे पार्क में जहाँ ये सब कुछ इकट्ठा मिल जाता है। जी हाँ, बात हो रही है लेक व्यू पार्क की, जहाँ पर रावल झील भी है, जहाँ पर शहरियों की बड़ी तादाद इस झील में कश्ती रानी की सैर करते हैं। इसके साथ साथ खाने पीने का इंतज़ाम भी यहाँ पर किया गया है। ये इस्लामाबाद का वाहिद स्पॉट है कि जहाँ पर काफ़ी रश देखा जाता है, चाहे कोई त्यौहार हो चाहे छुट्टी का दिन हो, शहरियों की बड़ी तादाद यहाँ पर आना पसंद करती है। इसके एरिया की अगर बात की जाए तो इसका एरिया 3.8 एकड़ रकबे पर मुश्तमिल है। आगे चलते हैं, आगे जाके मज़ीद देखते हैं इस्लामाबाद के मज़ीद खूबसूरत स्पॉट हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। शक्करपड़िया पहाड़ी पर वाक़ यादगार पाकिस्तान कौमी यकजहती की गर्ज़ से 2006 में तामीर किया गया। इसको पाकिस्तान मोनोमेंट भी कहा जाता है। ये एक फूल की मानिंद है जिसकी चार बड़ी पत्तियां पाकिस्तान के चारों सूबों की नुमाइंदगी करती है, जबकि तीन छोटी पत्तियां गिलगित बल्तिस्तान, फाटा और आज़ाद कश्मीर की नुमाइंदा हैं। यहां पर एक अजायब घर भी मौजूद है जो तय-ए-क़याम पाकिस्तान के लिए जान कुर्बान करने वालों को खराज तहसीन पेश करने के लिए तामीर किया गया है। यहाँ पर भी शहरियों की बड़ी तादाद अपने सकाफती वर्षे को देखने के लिए पहुँचती है। वक्त कम और मुकाबला सख्त था, मैंने और मेरी टीम ने आपको इस्लामाबाद के मुख्तलिफ खूबसूरती मकामात की सैर कराई। अगर आप मज़ीद इस्लामाबाद की खूबसूरती को देखना चाहते हैं तो देर कैसी, रुख कीजिए इस्लामाबाद का। खूबसूरती सिर्फ ये नहीं होती कि आपने मैनीपैड ही करा लिया शायद, या फिर आपने फेशियल ले लिया, या आप किसी सैलून पे गए और अपने चेहरे से रिलेटेड कुछ आपने काम करा लिया। खूबसूरती वो होती है हर उस जिस्म के हिस्से की जो नुमाया होता है, नज़र आ रहा होता है कि वो किस हद तक बिल्कुल ठीक है। क्योंकि गर्दन की अगर हम बात करते हैं तो गर्दन भी बड़ी खूबसूरत होती है, खूबसूरती की अलामत समझी जाती है अगर अच्छी हो, इसके अंदर मसाइल ना हो, इसकी स्किन लटक ना रही हो, या इसकी झुरियाँ कहीं पर नज़र ना आ रही हों, या फिर हम देखते हैं बहुत सारी लाइन्स होती हैं जो गर्दन के ऊपर नुमाया होती हैं, वो भी आपकी शख्सियत पर बड़ा बुरा असर डालती हैं। लेकिन बहुत सारे लोग हैं, ये हर घर में हमें नज़र आता है, इसमें कोई कंपेरिज़न नहीं हम ड्रॉ कर सकते कि ये सिर्फ ख़वातीन में होता है, बल्कि मर्दों के भी हम देखते हैं कि स्किन लटक रही होती है, मर्दों के भी यहाँ पे हमें लाइनें नज़र आ रही होती हैं, स्किन कहीं से भी लटक सकती है गर्दन की। और इसके साथ साथ ये झुरियाँ जो बन जाती हैं इसकी समझ नहीं आती कि ये क्यों होती है। इसके साथ साथ बुटॉक्स, जब हम इसकी बात करते हैं बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, बहुत ज़्यादा लड़कियाँ इस चीज़ में बड़ी इन्वॉल्व रहती हैं कि बुटॉक्स करा लिया जाए, कोई मसला हो तो जी डॉक्टर के पास जाएं, अगर आप ये करा लें, कहीं से मशवरा किसी सहेली ने दे दिया तो आप उसी तरफ चल पड़ते हैं। बुटॉक्स के बारे में एक तो बात करेंगे कितना ख़तरनाक हो सकता है, क्या ये फ़ायदेमंद भी होता है। इसके साथ साथ स्किन के हवाले से जब हम गर्दन की बात करेंगे तो ये जानने की कोशिश करेंगे कि गर्दन की जो स्किन है वो लटकती क्यों है, अगर लटक जाती है तो उसका हल क्या होता है प्रॉपर, और जो हमें लाइनें नज़र आती हैं इवन कि हमें छोटी एज की बच्चियों में भी नज़र आती हैं कि वो लाइनें नुमाया होती हैं, उसकी क्या वजह होती है ये भी जानेंगे। और इस चीज़ के लिए
हमारे साथ डॉक्टर अली काजमी साहब, माहिर अमराज जल्द हैं। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। इनके हमरा मौजूद हैं डॉक्टर मुबशर जफर खान साहब, थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। ये स्किन स्पेशलिस्ट हैं, ये दोनों माहिर हमारे साथ मौजूद हैं। जब हम गर्दन की बात करेंगे, बुटॉक्स की बात करेंगे, तो बहुत सारे ऐसे मसाइल हमारे सामने गुफ्तगू के दौरान आ सकेंगे जिनसे मुतालिक आपका भी कुछ सवाल होगा। तो आप भी फ़ोन उठाइए, हमें कॉल मिलाइए और डॉक्टर साहब से जो भी आप क्वेश्चन करना चाहते हैं, जो भी प्रॉब्लम अपना पूछना चाहते हैं, उसका हल भी जानेंगे। अच्छा, सबसे पहले डॉक्टर साहब मुझे आपके बताएं, जब हम बात करते हैं नेक की, तो ये खूबसूरती होती है, आपका एक खूबसूरत पार्ट होता है जब आपका नज़र आता है, कॉलर से हट के आपने बयान पहना हो, कुछ भी नज़र आता है, लेकिन ये क्यों होता है? हम देखते हैं कि स्किन जो लटक जाती है उस पर तो हम बात करेंगे, मगर जिस लाइनें बन जाती हैं, ये तो बड़ी एज में भी नज़र आती हैं, मगर छोटी बच्चियों में भी हमें नज़र आती हैं कि ये लाइनें बिल्कुल क्लियर होती हैं, इसकी क्या वजह होती है? सबसे पहले इस तरह के जो याद रखें कि हम पहले आएंगे बोटॉक्स और फिलर्स पे, तो हम बाद में आएंगे ना कि जो उनके ट्रीटमेंट्स हैं। सबसे पहले ये वजह क्या है, बनती क्यों, जो झुर्रियाँ बनती हैं आपके, जो रिंकल्स आते हैं चेहरे के ऊपर। अब पूरा चेहरा आप ले लें, नेक तो आता ही उसके अंदर है, मगर आप देखें आइज़ के अराउंड, चेहरे पे, माथे पे, गर्दन पे, सारी। सबसे पहले कि वजह क्या है इसकी चीज़, तो वजह ढूंढने, कहते हैं ना रूट कॉज ढूंढने, तो फिर आगे चलता है इंसान उससे। तो सबसे पहले दो तीन चीज़ें हैं कि जिसकी वजह से ये पड़ती हैं। पहला होता है जेनेटिक्स। अगर जेनेटिकली हम देखते हैं पेरेंट्स के अंदर, माँ में, बाप में, वालदैन में, बहुत अर्ली एजिंग्स हैं, बड़ी जल्दी रिंकल्स पड़ने शुरू हो रहे हैं, तो नेक ढीला होना शुरू हो रहा है, ये फैमिलियल होता है। जेनेटिकली आपको स्किन इनहेरिट करते हैं, हर शख्स अपनी स्किन अपने माँ बाप से इनहेरिट करता है। तो अगर उनके माँ बाप को आप देखें, कई लोग होते हैं कि बड़ी अर्ली एजिंग्स होती हैं माँ बाप में, समझे अगर 40 to 50 में अगर रिंकल्स आने शुरू हो गए हैं, झुर्रियाँ पड़नी शुरू हो गई हैं, तो उनकी औलाद में उससे पहले आ सकती हैं, 30 पे आ सकती हैं, 35 पे आ सकती हैं। ये बहुत अर्ली ये चीज़ हो गई है कि जेनेटिकली बहुत अर्ली ये चीज़ें डेवलप हो जाती हैं। पर आप दूसरी तरफ ये भी देखें, कई लोग होते हैं जिनके कोई रिंकल नहीं होता, समझे तकरीबन आप कह लें 60 साल की उम्र पे भी एक हल्का सा रिंकल होगा, नेक्स्ट स्टेप होगी, तो दिस इज़ ऑल जेनेटिकली। तो पहला रीज़न तो ये बनता है, को बताने की बात बनती है कि वजह क्या है। तो वजह सबसे पहली तो आता है जेनेटिकली। सेकंड वजह क्या बनती है कि अगर जेनेटिकली की कोई चीज़ नहीं आई, एक का मेरे पेरेंट्स की 60 साल की उम्र में भी कोई रिंकल नहीं है, कुछ ऐसी चीज़ है, तो देन मुझे क्यों हुआ। सेकेंड जो चीज़ बनती है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो चीज़ है धूप की वजह से। अच्छा। हमारा जो सन है, धूप के अंदर 3 रेज होती हैं, ए, बी और सी। सी रेज तो ऊपर रह जाती हैं ओजोन की वजह से, ए और बी रेज सारा दिन होती हैं हमारे धूप के अंदर, सुबह से 6 से लेके रात समझे 6 बजे तक, जब तक धूप रहती है वो रेज आपको उसमें ए पूरा दिन होती हैं, बी रेज निकल जाती हैं। बी रेज जब हाइट ऑफ द धूप होती है तब होती है, समझे दिन के कहने 6-8 घंटे बी रेज बीच में रहोगी। ए रेज जो हैं ये सारा दिन धूप के अंदर चल रही होती हैं। अच्छा। और ए वो डैमेजिंग रेज होती हैं, वो वाली रेज होती हैं जो हमारे कॉलेजन को, जो हमारे फाइबर्स को, जो पूरी स्किन के अंदर जो हमारे टॉट रखते हैं हमारी स्किन को, रेटिकल है, कॉलेजन है, इलास्टिक फाइबर्स हैं और चीज़ें, इनको डिस्टॉर्ट करती है। इसे कभी आपने नोट नहीं किया, जो प्लेयर्स होते हैं, जो क्रिकेटर्स कभी नोट के बाइट वाइट कितना लगाते हैं, वो सन ब्लॉक, वो टाइटेनियम एक साइज सन ब्लॉक होता है कि जो फिजिकल सन ब्लॉक होता है, जो रेज को रिपेल करता है, वापस भेजता है, टाइटेनियम डाइऑक्साइड जिंक ऑक्साइड, इफेक्ट नहीं होने दे। इसलिए आप देख लें कि प्लेयर्स जो होते हैं हमारे पास, जब भी कभी कोई प्लेयर्स आते हैं बाहर जो बहुत धूपों में रहते हैं लोग, उनके ऊपर सबसे ज़्यादा रिंकल्स होंगे। कभी आप नोट कीजिएगा, यंग प्लेयर्स होते हैं कोई किसी भी फील्ड के अंदर वो हों, हमें स्पेशल क्रिकेट का नहीं कह रहा, स्पोर्ट्समैन की हम बात कर रहे हैं कि जो वो उसमें होते हैं, तो उनके सबसे ज़्यादा हम 20, 22, 24 साल पे देखते हैं उनके ये सारे रिंकल्स बहुत क्लियर होते हैं, बहुत उनके पड़ते हैं, वो हंसते हैं तो सारे, वो है वो जेनेटिक्स नहीं है, वो उनका धूप में रहना, सनब्लॉक ना इस्तेमाल करना, प्रोटेक्ट ना करना स्किन को, उसकी वजह से वगैरह जो डिस्टॉर्शन अंदर हो रही है, कॉलेजन फाइबर, इलास्टिक फाइबर जो टॉट रखते हैं वो डिस्टॉर्ट हो जाते हैं। तो इससे सेकेंड ही होता है। थर्ड चीज़ एक और होती है जो मल्टीपल फैक्टर्स आते हैं, जो तीसरी चीज़ है जो रिंकल्स को कॉज करती हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा कॉमन है अब आजकल के दौर में स्ट्रेस, टेंशन, स्ट्रेस, एंग्जाइटीज़, वरी। अब देखें एक ज़माने में, एक दौर में एक टीवी लगता था घर में, एक टेलीफोन पड़ा होता था और एक ही चैनल आता, एक ही चैनल आता था, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, सिर्फ एक चैनल आता था। एग्जैक्टली। अब आप देखें कि अब हर बच्चे के हाथ में, बड़ा क्या, बच्चे के हाथ में मोबाइल है, हर एक के हाथ में हर वक्त आपके कुछ ना कुछ करें, स्ट्रेस है, बच्चों पर पढ़ाई का बहुत स्ट्रेस है, बड़ों के ऊपर और काम का बड़ा स्ट्रेस है, आई मीन एक स्ट्रेसफुल लाइफ, फैमिली स्ट्रेस हमेशा रहता है आपके, एक स्ट्रेसफुल लाइफ हो गई है। तो फाइनली
एक्चुअली ये चीज़ जो मल्टीपल रीजन है, स्ट्रेस है, वरीज हैं, एंगजाइटीज़ हैं, घर का ये वो चीज़ें, इसमें ये फिर खाना पीना, दैट्स ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. अब वो वाली डाइट्स नहीं रहीं, अब तो इतनी टाइट्रेटेड डाइट्स आ गई मार्केट के अंदर, तो वो खालिस चीज़ें नहीं रहीं अगर आप देखें तो. ये सब चीज़ें मल्टीप्लाई होके असल जो रिंकल्स, जो ये झुरियाँ कॉज करती हैं, ये तीन चार रीजंस हैं कि जिसकी वजह से झुरी पड़ जाती है. और यही बताना चाहूँगा, याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने लगा हूँ, एक दफ़ा अगर रिंकल आ जाए, झुरियाँ पड़ जाएं, ज़िंदगी में किसी मेडिसिन से ये कभी ख़त्म नहीं होती. मेडिसिन मीन्स ओरल टैबलेट्स जितनी मार्केट में है सब झूठ है, सब फ्रॉड है, किसी से नहीं जाती, तो फ़ायदा ही नहीं है. तो उसका फ़ायदा क्या लेने का. दूसरा, कोई क्रीम नहीं रिंकल को कभी ठीक करेगी. दुनिया की सबसे महंगी क्रीम्स होती हैं लापरे की, जो कॉस्मेटिक क्रीम्स हैं, 50,000 रुपए की क्रीम है. एक रिंकल एक मिलीमीटर भी नहीं कभी ख़त्म कर सकती. अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें तो हम बात करेंगे थेरेपी के हवाले से, मैं चाह रही हूँ कॉलर्स की भी साथ साथ बात करते चले जाएं. एक मरियम मोहतरमा हमारे साथ थी, उन्होंने कहा कि उनकी एज 35 ईयर्स है, लेकिन उनके नेक पे लाइन्स आना शुरू हो जाती हैं और बहुत ज़्यादा हैं. उसका कोई हल बताएं आप उन्हें कि जो घर बैठ पे वो बैठ के कर सकते हैं. देखिए, कुछ चीज़ें होती हैं जिसका मैंने अभी हम जिक्र कर रहे थे कि मेडिसिन से या क्रीमों से किसी चीज़ को हल नहीं है. ठीक है, अब एक दफ़ा वो मैंने जिस तरह जिक्र किया कि एक दफ़ा एक रिंकल लाइन आ जाए, किसी दवाई से कभी ज़िंदगी भर ख़त्म नहीं होगी. हम उसको बेहतर कर सकते हैं और बेहतर करने के लिए मैं हमेशा बताता हूँ कि जितनी मार्केट में चीज़ें हैं, लेज़र्स हैं, प्रोसीजर्स हैं, डिफरेंट किस्म की लेज़र्स हैं जो कि कहते हैं कि स्ट्रेच करती हैं स्किन को, या ऐसा किसी का कोई रिज़ल्ट ऐसा नहीं है कि जो हम कहें कि मरीज को कह सकें गारंटी के साथ. सब सिर्फ दो चीज़ें हैं, मैं हमेशा अपने प्रोग्राम में बताता हूँ, सिर्फ दो चीज़ें हैं जिसमें प्रोसीजर्स जितने हैं मार्केट के, ये हाइफू लेज़र, ये पिको लेज़र और ये स्मूथ बीम वगैरह, किसी का कोई ऐसा रिजल्ट नहीं है कि आप मरीज को गारंटी के साथ उठा सकते हो. सिर्फ दो चीज़ें हैं जो मरीज को गारंटी के साथ उठाते हैं और बताते हैं कि भाई आपका इतनी देर इतना अच्छा रिजल्ट होगा, 80% 70%. वो सिर्फ यही चीज़ें जिनका जिक्र करें, बोटॉक्स एंड फिलर्स. अभी तो हम चलें बोटॉक्स की बात करते हैं क्योंकि उनके लिए भी उसका फ़ायदा होगा. बोटॉक्स क्या चीज़ है? ये वो चीज़ है जो रिंकल को वक्ती तौर पे ये उसको रिड्यूस करती है, ख़त्म नहीं करती, रिड्यूस करती है. रिंकल कम हो जाएंगे कैसे? ये मसल मूवमेंट को रोकता है. बोटॉक्स इंजेक्शंस हैं कि जो लगाए जाते हैं फेस पे या नेक पे, कहीं पर भी लगाए जाते हैं, और वो मसल्स की मूवमेंट. देखें, जब इंसान बोलता है और या हंसता है तो उसका मसल मूव कर रहा होता है, तो जब मसल की मूवमेंट को रोकेंगे तो वहाँ रिंकल नहीं पड़ेगा, क्योंकि स्किन ऊपर से जब मसल मूव नहीं करेगा तो स्किन मूव नहीं करेगी, तो वो रिंकल नहीं पड़ेगा. इसके पीछे जो इसकी थीम या मिथ है वो ये चीज़ होती है बोटॉक्स के पीछे. इसलिए अगर उनके लिए भी है तो वो उसके लिए स्पेशल, ये जो हमारा पूरे नेक पे एक मसल होता है उसको प्लैटिज़मा कहते हैं, वो चेस्ट से शुरू होकर नेक पे ऊपर फेस तक जाता है, पूरा हमारी यहाँ ऊपर तक जाता है, सिर्फ यहाँ पर नहीं, हमारी जॉ लाइन पे जाके ना, मैंडिबल पे जाके लगता है. हम उसके लिए यहाँ बोटॉक्स लगाते हैं इंजेक्शंस, जिसके साथ ये आपकी हल्की सी ये टाइटनेस आती है. फिर नेक के जो बैंड हैं उसी मसल्स के बैंड के अंदर इंजेक्शंस लगाए जाते हैं, जिससे ये सब रिंकल्स इंप्रूव हो जाते हैं. मगर याद रखें, ये जाते हैं 3 से 4 माह के लिए, उसके बाद उनका दोबारा उसी पुरानी कंडीशन में, दोबारा उसी कंडीशन में वो आ जाता है. जितने अगर फेस के पर आप लगा रहे हैं, आईज के अराउंड रिंकल्स हैं, क्रो फीट्स हैं, माथे पे लाइंस लोगों के आ जाती हैं, उन पे लगा रहे हैं, मैक्सिमम 4 से 5 महीने के अंदर सब रिंकल्स वापस आ जाते हैं. यानी कि चलिए इसके साइड इफेक्ट पे भी बात करेंगे. एक आर्मी ऑफिसर ने भी हमें कॉल की थी, डॉक्टर मुबशर, वो ये जानना चाह रहे थे कि उनके हाथ ख़राब हो गए हैं, कि मतलब उनकी लाइंस बिल्कुल फट सी जाती हैं और बुरे हालात, जैसे वो स्किन उतर जाती है, बुरे हालात हो जाते हैं. जब आप आर्मी में डेफिनेटली हर सख्त काम आप कर रहे होते हैं, तो सियाचिन जैसी जगह से अगर कोई आर्मी ऑफिसर हो के आता है तो उसकी तो आप समझ लीजिए कि उसकी स्किन की क्या हालत होगी. अगर उनके लिए आप कुछ सजेस्ट कर सकें कि आप हाथों के लिए ये चीज़ यूज़ करेंगे, ये काम करें, तो वो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा. देखें जी, मल्टीपल कॉज हो सकते हैं उनकी स्किन के इस इशू के लिए. जो मोस्ट कॉमन कॉज है इस तरह का, वो एक्जमा है, जिसमें यूजली लोगों के हाथ फट जाते हैं, और वो बेसिकली स्किन की एक कंडीशन है जिसमें डिहाइड्रेशन ज़्यादा हो जाती है और स्किन के अंदर क्रैक्स आ जाते हैं. तो इस सिचुएशन के अंदर हम मोस्टली इमोलिएंट्स हैं, लुब्रिकेंट्स हैं, वो उनको रिकमेंड करते हैं. बट स्टिल अनटिल अनलेस वो किसी डॉक्टर को इट्सेल्फ जाके एग्जामिन नहीं करवाएंगे, अपनी
ہسٹری نہیں دیں گے کہ کیا وجہ ہے, کس طرح ہوتے ہیں, کیا اس میں سے اوزنگ ہوتی ہے کسی طرح کی, یا اسکن جسٹ ڈرائی ہو کے پھٹ جاتی ہے اور کچھ نہیں ہوتا, تو تب جا کے ان کو ایک پراپرلی اسٹل بٹ ایمولینٹس اگر وہ یوز کریں گے تو ان کی اسکن بہتر ہو جائے گی. پھر کچھ سوپ ہیں اس طرح کے جو موئسچرائزر بیسڈ ہوتے ہیں. اچھا, اس کو میڈیکیٹڈ سوپس وہ لے سکتے ہیں کیا؟ میڈیکیٹڈ بھی ان کے مارکیٹ کے اندر آپ دیکھ لیں, بہت سارے ایسے سوپ بھی ملتے ہیں تو وہ بھی یوز کیے جا سکتے ہیں اور ان کو دیکھا جا سکتا ہے, یعنی کہ اس سے بھی ان کے ہاتھ ٹھیک ہو سکتے ہیں. اور میں ڈاکٹر علی کاظمی کی بات کے ساتھ تھوڑا سا ایڈ کروں گا, کیونکہ رنکلس کے اوپر جب ہم نیک کے رنکلس کے اوپر بات کرتے ہیں تو ہم لوگ بوٹاکس اور فلرس کو پریفریبلی یوز کرتے ہیں, بٹ اسٹل کیونکہ دنیا کے اندر نئی چیزیں آ رہی ہیں, نئی چیزیں ہم کر رہے ہیں, تو اسٹیم سیل ایک چیز ہے جو اس ٹائم دنیا کی لیٹسٹ ٹیکنیک ہے کسی بھی چیز کو ریجوینیٹ کرنے کے لیے. اب ہم لوگ کیونکہ نیکسٹ لیول جا رہے ہیں, بوٹاکس یوز کرتے تھے, فلر یوز کرتے تھے, پی آر پیز کا ایک کنسیپٹ آیا, تو اب ریجنریٹو تھراپیز کا کنسیپٹ آ رہا ہے جو کہ ایجنگ پروسیس کو سلو کر دیتی ہے. رادر دین ٹرننگ یور ایج, آپ جتنی آپ کی اسکن کے اندر رنکلس 10 سال کے اندر, 2 سال کے اندر آئیں گے, وہ 4 سال یا 5 سال کے اندر آئیں گے اگر آپ ریجنریٹو تھراپی. بوٹاکس کے جو ہیں سائڈ افیکٹس ان کے اوپر بھی بات کریں گے, مگر جس طرح سے آپ نے فلرس کی بات کی ہے اس کا کتنا زیادہ رجحان, اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ کالر بھی چونکہ ساتھ ساتھ موجود ہے, رضوانہ ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے پہلے بات کر لیتے ہیں. جی رضوانہ بات کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا ہے کہ مجھے نا بخار ہوا تھا, تو بخار سے میں نے میڈیسن لی تو وہ مجھے نا تھوڑا سا ریئیکشن ہوا, پھر میں نے دوسری دفعہ لی تو زیادہ ہو گیا. اب میرے نا کالے کالے دبے سارے جسم میں پڑ گئے ہیں, زیادہ میرے ہونٹوں پہ بھی سارے میرے بلیک ہو گئے, اب نا وہ جا نہیں رہے. یہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا ہے کہ یہ اب میں اس کا کیا کروں, میں نے ٹیسٹ وغیرہ سب کچھ کروایا ہے, وہ سب کچھ صحیح آیا ہے. اچھا رضوانہ یہ بتا دے کہ یہ دھبے کتنے پرانے ہیں آپ کے جسم کے اوپر؟ یہ میرے پچھلے سال رمضان میں ایسے ہوا تھا, میں نے جب میڈیسن لیتی ہوں نا یہ مجھے ریئیکشن ہو جاتا ہے. کسی بھی چیز کی میڈیسن لیتے ہوئے؟ جی یہ ایسے ہی میں نے اوپر وہ سوپ وغیرہ بھی لگائی ہے تو وہ آپ کے کالے دھبے جا نہیں رہے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ رضوانہ, آپ نے ہمیں کال کی. ڈاکٹر صاحب سے اس کا مسئلہ پوچھ لیتے ہیں کہ اس کا حل کیا ہو سکتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب پہلے رضوانہ کے مسئلے کا حل جان لیں. جس طرح بتا رہی ہیں نا, اس کو ہم کہتے ہیں اپنی زبان میں فکسڈ ڈرگ کرپشن. جس طرح وہ کہیں میڈیسن جب لیتی تو کوئی بھی میڈیسن, ہاں نہیں, اس میں کچھ میڈیسنز ہوتی ہیں جو ٹپیکلی کاز, جس میں سلفا ہوتی ہے, جن ڈرگز میں سلفا ہوتی ہے جس میں پینسلین ایک الرجی دے رہی ہوتی ہے اینٹی بایوٹک, وہ ایک اور قسم کی الرجی پوری باڈی میں ریئیکشن دیتی ہے. جس میں سلفا ڈرگس کہتی ہیں, جب آپ یہ سلفا میٹ اپنا سلفا ڈرگ میں جیسے میٹا کیلفین, بیکٹری پرونٹ وغیرہ اس طرح کی جو میڈیسنز ہوتی ہیں وہ گول گول کالے دھبے دے دیں گے. جو ہی آپ میڈیسن کھائیں گے تو وہ میڈیسن اگر اس میں سلفا ڈرگ ڈلی ہے تو باڈی پہ آپ کے چٹاخ کالے رنگ کے پڑ جائیں گے اور کچھ دنوں وہ رہیں گے, پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ وہ ختم ہوتے ہیں. تو ان کو زندگی میں اپنے وہ نوٹ کرنی ہے وہ میڈیسنز, تاکہ ڈاکٹر کے پاس جب جائیں بتائیں کہ میں یہ والی دوائی جب کھاتی ہوں اس کے ساتھ مجھے یہ آتا ہے ریئیکشن. وہ ساری زندگی, ایک دفعہ آپ ریئیکٹ ہو جائیں کسی دوائی کے ساتھ, ساری زندگی وہ ریئیکشن آپ کی باڈی کے اندر چلے گا. اس لیے ان کو اپنی دوائیاں نوٹ رکھنی, نوٹ کرنی چاہیے, اور جب بھی آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں تو اس کو بتائیں کہ یہ دوائی کھانے سے ان کے اندر یہ ریئیکشن آتا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ عبد الرافی بھی کالر موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. جی عبد الرافی بات کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے پوچھنا تھا کہ جو لوگوں کے گلے پر یہ جو سگریٹ کی وجہ سے تھوڑے سے وہ جھریاں پڑ جاتی ہیں اور گردن لٹکنے لگتی ہے, تو اس کا یہ جو اس کو ٹریٹ کیسے کیا جائے, یا پھر اگر سگریٹ چھوڑ دی جائے تو کیا وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ رافع. ابھی ہم جان لیتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے. ابھی ہم صبح سویرے پاکستان میں ایک چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, اپنے کالر کے اس مسئلے کا حل بھی جاننے کی کوشش کریں گے. مگر اس کے ساتھ ساتھ چونکہ بوٹاکس کے حوالے سے بات چل رہی ہے, فلر کے حوالے سے بھی بات چل رہی ہے, مگر ان دونوں سے ہٹ کے اگر تھراپی کی بات کی جائے تو وہ تھراپی کیا ہو سکتی ہے, ایک چھوٹی سی بریک سے واپس آ کے اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے.
ویلکم بیک. بات ہو رہی تھی گردن پر پڑنے والی جھریوں سے متعلق, لٹکنے والی اسکن سے متعلق اور گردن پہ پیدا ہونے والی لائن سے متعلق. پہلے میں کالر کا وہ جواب لے لوں ڈاکٹر صاحب, پھر اس کے بعد فلرز کی طرف بھی بڑھتے ہیں. کالر نے یہ پوچھا تھا کہ سگریٹ پینے سے گردن کی اسکن لٹک جاتی ہے اور لائنیں بھی کلیئر ہو جاتی ہیں بہت زیادہ, اگر ہم سگریٹ چھوڑ دیں تو کیا یہ اس کے بعد بالکل ٹھیک ہو جائے گی اسکن ہماری؟ دیکھیں جی, اسموکنگ کے جو ہیلتھ ہیزرڈ ہیں وہ آبویس ہیں, اس میں ایجنگ جو ہے ون آف دا فینومینل چینج ان ایوری بڈی. تو اس میں جب آپ اسموکنگ کرتے ہیں تو آپ اپنے لنگس کے اندر جتنی بھی نکوٹینک اور دوسرے پارٹیکل ہیں وہ آپ ایڈ کر رہے ہوتے ہیں, تو اس میں جو فلٹریشن پروسیس ہے لنگ کا وہ کمپرومائز ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, جب وہ کمپرومائز کرے گا تو آپ کا جو بلڈ ہے وہ پراپرلی اگر فلٹریشن میں جائے گا بھی صحیح, اور اس کے بعد اسکن کو جو سپلیمنٹیشن ہے وہ پراپر اس طرح جا بھی نہیں سکتے, اس کی پراپر سیلس کی آکسیجنیشن نہیں ہوتی. تو اس میں پری میچور ایجنگ یا ارلی ایجنگ آپ کہہ سکتے ہیں اسموکر کے اندر آ سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں اگر آپ اسموکنگ کوئٹ کرتے ہیں تو کچھ ٹائم فریم ہوتا ہے, لگتا ہے ٹائم 5 سال 6 سال, جس میں وہ جو آپ نے انہیل کیا ہوتا ہے اتنے ٹائم تک اس کو باڈی سے زائل ہونے میں وقت لگتا ہے, اور اس کے بعد ڈیفینیٹلی اسموکنگ چھوڑنے سے آپ کی اسکن کے اوپر اچھے افیکٹ آ سکتے ہیں, اور بہتر بھی ہوتا ہے کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس آپ چلے جائیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, بوٹاکس کے حوالے سے آپ نے جیسا سے بات کی تھی, بوٹاکس اور فیلرز اس کا رجحان بہت زیادہ ہے, اس کے کیا کچھ سائڈ افیکٹ نہیں ہے جو لوگ جاتے ہیں بھاگم بھاگ اور یہ ساری چیزیں کرا لیتے ہیں؟ ہاں جی, پہلے تو میں افیکٹیویٹی کی بتاؤں گا کہ دونوں کی, دیٹس ویری امپورٹنٹ ٹو ٹیل, کہ جس میں افیکٹ جو بوٹاکس کا رہتا ہے وہ ایک جنرلی کہہ لیں کہ کچھ 3 سے 4 سے 5 مہینے بوٹاکس چلتا ہے میکسیمم, اور جو فلر چلتا ہے وہ چلتا ہے 8 سے 10 مہینے. یہ یاد رکھیں, جو لوگ اگر اس سے زیادہ بتائیں تو غلط اور جھوٹ بات کر رہے ہیں. تو یہ ان کی افیکٹیویٹی ہے, جو بوٹاکس اور فلر دونوں علیحدہ چیزیں ہیں. بوٹاکس کیا کرتا ہے, اس نے ہم نے بتایا کہ مسل موومنٹ کو روکتا ہے, رنکلس کو ختم کرے گا. فلر یہ چیز نہیں کرتا, فلر صرف فل کرتا ہے لائن کو. فار ایگزامپل میں بتاتا ہوں, بہت کامن لوگوں کے ڈیپ فولڈز ہوتے ہیں نیزولی, یہ بڑی لاف لائن جس کو کہتے ہیں, اگر ان کو فل کرنے کے لیے کوئی آپ کے چہرے پہ گڑھا پڑ گیا ہے, ڈیپ ہو گیا ہے, آپ کے رنکل نیچے جا رہے ہیں, تو فلر کیا کرے گا, یہ ایک ہائلورونک ایسڈ ایک جیل ہوتی ہے جو انڈیوس کی جاتی ہے باڈی کے اندر, جس سے جب آپ لگاتے ہیں یہاں پر چہرے پہ لگائیں گے تو اس سے آپ فل کرتے ہیں, ایک تو اس کو فل کیا اور یہاں ڈالیں گے تو اس سے یہ کھنچ جائے گا اوپر. تو فلر ہوتا ہے کوئی ڈیپ رنکل, ڈیپ اگر پڑ جائیں ان کو فل کرنے کے لیے. تو وہ تو یہ تو ہو گیا دونوں. اب ان کے سائڈ افیکٹس, دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ کوسچن, کہ اگر غلط لگ گیا, ہمیشہ ہم بتاتے ہیں کہ یہ ان کو لگانے چاہیے کہ جن کو نالج ہے پورے مسلس کا, کمپلیٹ فیس کے مسلس کا. اگر غلط لگ گیا تو اگر آپ نے آنکھ پہ لگا رہے ہیں فلرز رنکلس کے لیے آنکھ کے اراؤنڈ جو ہے, تو تقریباً کہہ لیں 2 سے 3 ماہ کے لیے آنکھ کی جو لڈ ہے پتلی نیچے گر جائے گی, اپر آئی لڈ گر جائے گی, آپ کی آنکھ آدھی بند ہو جائے گی اس کے ساتھ, اور وہ ایک کاسمیٹیکلی آپ نے غلط فیس پہ لگایا تو آپ کا منہ ٹیڑھا ہو جائے گا, کھاتے وقت آپ کا منہ ڈربل کرے گا. میں دیکھا بڑی لڑکیاں جنہوں نے ہونٹوں کے لیے کروایا ہوتا ہے ان کے ہونٹ عجیب و غریب سے ٹیڑھے میڑے سے ہو جاتے ہیں. اچھا میرے پاس لاسٹلی 2 منٹس ہیں ڈاکٹر صاحب, مجھے یہ بتا دیں آپ کے ہمارے یہاں تھراپی کا رجحان کیوں نہیں ہے یا لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے کہ اس کی تھراپی بھی ہوتی ہے؟ دیکھیں کچھ چیزیں ہیں جو ابھی اس دنیا میں ریسرچ پروسپیکٹو میں دی جا رہی ہیں, اس میں ریجنریٹو تھراپیز جو ہیں وہ اس ٹائم دنیا کا بہت بڑا کنسرن ہے, کیونکہ ریسرچ بیسڈ ہے. اس میں آپ کے بلڈ سے, آپ کے بون میرو سے اور آپ کے فیٹ سیل سے ہم لوگ اسٹیم سیل, میزنکائمل سیلس جن کو کہا جاتا ہے, وہ ہارویسٹ کر رہے ہیں ڈفرینٹ کیٹیگریز میں, ڈفرینٹ اسٹیجز پہ اور ڈفرینٹ ویز میں. یہ جو تھراپیز ہیں یہ ابھی مین فوکس ہے جو آپ کی ماڈرن ورلڈ ہے اس کے اندر. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب یہ تھراپیز یوز کی جاتی ہیں, کیونکہ پاکستان میں ابھی ہم لوگ تھوڑے سے پیچھے ہیں, یہ چیزیں نئی آ رہی ہیں یا ہمارے ڈاکٹرس جو ہیں وہ ابھی جا رہے ہیں لرن کر رہے ہیں, جو لرن کر کے آئے ہیں وہ اس کو یوز تو کر رہے ہیں بٹ اتنے ماس لیول پہ ہم لوگوں کو آئیڈیا نہیں. تو وہ یہ جو تھراپیز ہیں یہ بیسیکلی جو فینومینل چینج ہے آپ کا ایج کا, اس کو سلو ڈاؤن کر دیتے ہیں, رادر دین کہ آپ جتنا ارلی آپ کی ایجنگ ہو رہی ہوتی ہے اس کو سلو کریں گے. تو اس میں اور بہت, اس میں کوئی ہیلتھ ہیزرڈ نہیں ہے نمبر ون, نمبر ٹو یہ آپ کی باڈی کے ہی پرسنل ایکسٹریکٹ ہیں جو لیے جا رہے ہیں اور آپ کی باڈی پہ ہی یوز کیے جا رہے ہیں, تو آپ اس کو کنسیڈر کر سکتے ہیں کہ کوئی کیمیکل کوئی ڈرگ نہیں ہے بیسیکلی. آٹو ویری امپورٹنٹ میسج کیجیے, اگر چیز کو بچانے سے ایک ڈیزیز آئے نا تو سب سے امپورٹنٹ, جو ہم رنکلس کی بات کر رہے ہیں تو میں کہوں گا سن بلاک کا استعمال, اور آج کل سن بلاک کا جو استعمال ہے ہر ایک کو کرنا چاہیے, ضروری نہیں کہ اسپورٹس مین ہی ہے, جو شخص آپ بھی ہم بھی جب باہر نکلیں
तो सन ब्लॉक है, उसमें मैं एक रूल ऑफ थंब बता देता हूँ कि इस मौसम के अंदर बेस्ट सन ब्लॉक होता है जिसमें वाटर बेस होना चाहिए, ठीक है, ऑयल बेस नहीं, वाटर बेस, क्योंकि मौसम बहुत गंदा है ये वाला हाबस वाला, वाटर बेस सन ब्लॉक और कम से कम अराउंड 60 SPF होना चाहिए। अब मार्केट में कहीं से जाके मेडिकल कंपनी का जो FDA अप्रूव्ड मेडिकल कंपनी का होता है वो एटलीस्ट सन ब्लॉक उनको कहीं मुझे वाटर बेस और SPF 60 कम से कम हो, मस्ट लगाना है सुबह और हर सनब्लॉक 4 से 5 घंटे बाद रीअप्लाई करना पड़ता है, उसका ख़त्म हो जाता है इफेक्ट। तो इसलिए 4 से अगर दोबारा इंसान बच्चे जा रहे हैं स्कूल खेलने गेम्स दोबारा करने रीअप्लाई करें सुबह लगाएं बाद दोपहर एक बार फिर लगाएं, तो सनब्लॉक का इस्तेमाल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। थैंक यू सो मच डॉक्टर मोशरा, आपने भी अपना कीमती वक्त दिया। सबसे मेरे पाकिस्तान में बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, कुछ आम मसाइल होते हैं जिनके बारे में शायद हमारे पास उतनी अवेयरनेस नहीं होती, हमारी कोशिश यही होती है कि अवेयरनेस आपको दी जाए। ख्वाहिशात बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, अपने लाइफ पार्टनर को लेके बहुत बड़ी बड़ी ख्वाहिशात होती हैं, मगर हर ख्वाहिश पूरी हो ये मुमकिन नहीं होता, और हर ख्वाहिश को पूरा करने के लिए कहा जाता है कि शायद इफ़ यू हैव मनी तो आप सब कुछ कर सकते हैं, पैसा आपके सब मसलों का हल हो सकता है। जैसे किसी की रंगत बहुत काली है तो उसकी कोशिश होती है कि उसका जो लाइफ पार्टनर हो वो बेहद खूबसूरत हो, वो लड़का हो या लड़की हो खूबसूरत हो, गोरा चिट्टा होना चाहिए, ये भी हमारी एक रिक्वायरमेंट होती है, या हम समझते हैं कि हमारी हाइट बहुत अच्छी है तो हमारा जो लाइफ पार्टनर हो उसकी भी हाइट अच्छी होनी चाहिए, या हमारी हाइट बहुत छोटी होती है तो हमारी ख्वाहिश ये होती है कि अल्लाह ताला हमें एक अच्छा लाइफ पार्टनर दे। हम कभी नहीं चाहते कि अगर हम बहुत छोटी हाइट के हैं तो शायद ऐसा हो, बहुत सारे ऐसे मसाइल होते हैं जिनके ऊपर दिमाग जाकर अटक जाता है, मगर हम ये सोचते रहते हैं कि इन मसलों का हल क्या है, और एट द एंड हम समझते हैं कि वाकई इफ़ यू हैव मनी आपके पास पैसा है तो आप सब कुछ कर सकते हैं, अपनी मर्जी का लाइफ पार्टनर भी चूज़ कर सकते हैं, अपनी मर्जी की लाइफ भी गुजार सकते हैं और अपने तमाम मसाइल का हल भी निकाल सकते हैं। चूँकि रिश्तों से मुतालिक बात चल रही है, इन रिश्तों में पैसा कितना इन्वॉल्व होता है, इस पर डिटेल से बात करने के लिए हमारे पास कराची से मिसेस खान हमारे मैच मेकर हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू सो मच मिसेस खान, माशाल्लाह आज भी आप बहुत ही हसीन लग रही हैं, खूबसूरत लग रही हैं आज भी आप, और मैं देख रही हूँ कि मौसम जितना भी बुरा हो अच्छा हो आप हमेशा खूबसूरत लग रही होती हैं। थैंक यू सो मच हमारे साथ ये आपकी नजरें हैं, प्यार भरी नजरें, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच मिसेस खान। नुशाबा मनान हमारी साइकोलॉजिस्ट भी हमारे साथ मौजूद होंगी इस्लामाबाद से, थैंक यू सो मच, गुड टू सी यू नुशाबा वंस अगेन इन सुबसवेर पाकिस्तान, बहुत शुक्रिया आपका। अभी हमारे साथ मजीद भी गेस्ट हमारे इन्वॉल्व होंगे तो उनका एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करेंगे, बहुत सारी अहम बातें भी उनके उनसे रिलेटेड आपके साथ करेंगे, मगर सबसे पहले जब हम रिश्तों को जोड़ने की बात करते हैं तो मिसेस खान मैं आपकी तरफ सबसे पहले क्वेश्चन थ्रो करूंगी, आप तो बहुत सारे रिश्ते जोड़ती हैं, बहुत सारे लोगों को एक दूसरे से मिला देती हैं, जब हम बात करते हैं लाइफ पार्टनर की तो बहुत बड़ी बड़ी ख्वाहिशात होती हैं, जैसे काला अगर कोई शख्स होगा तो उसको गोरी बीवी चाहिए, बीवी अगर छोटी होगी तो उसको ये दिल चाहता है मेरा हस्बैंड थोड़ा सा अच्छी हाइट वाला होना चाहिए, थोड़ा खूबसूरत होना चाहिए, हम बराबरी की ख्वाहिश मांग रहे होते हैं मगर अनफॉर्चुनेटली ऐसा लाइफ पार्टनर मिलता नहीं है। आप जब रिश्ता कराती हैं तो कितनी ज़्यादा ख्वाहिशात आपको सुनने को मिलती हैं जी हमारा लाइफ पार्टनर ऐसा होना चाहिए? ये दोनों साइड से चल रहा है, लड़के को भी खूबसूरत बीवी चाहिए और लड़की को खूबसूरत शौहर चाहिए। हाँ। वो उसकी काबिलियत तो देखे, वो उसकी अर्निंग देखे तो वो ज़्यादा बेटर है, ज़ाहरी शक्लो सूरत पे कभी ना जाओ, लेकिन ज़ाहरी शक्लो सूरत पे आजकल बहुत लोग जाते हैं। कल एक बड़ा अच्छा लड़का सऊदीया में इंजीनियर है लेकिन अच्छा। काला था ज़रा और थोड़ा सा थोड़ा हैवी था okay. लेकिन मैं मेरी बेटी होती तो मैं कह देती कर लो, चूँकि वो उसको दुबला भी कर सकती है, घर के खाने खिलाएगी, वहाँ बाहर कहाँ मिलते हैं जंक फूड। लेकिन वो जब मैंने बच्ची की माँ को फ़ोन किया, उन्होंने बड़ा रिक्वेस्ट किया मिसेस खान आप पूछें, तो उन्होंने कहा मिसेस खान मेरी बेटी ने कहा वो ज़रा सा सांवला है, काला है और थोड़ा सा मोटा भी है, दिस वॉज नो रीज़न। हाँ चलो तुम्हें खूबसूरत आदमी देता है लेकिन वो इतना कमाता हुआ ना हो, वो तुम्हारी इतनी ख्वाहिशात ना पूरा कर सका हो, तो कौन सा बेटर है जो तुम्हारी लाइफ में तुम्हें हर चीज़ प्रोवाइड करेगा, तुम्हें हर लग्जरी देगा, पढ़ा लिखा है सब कुछ है, लेकिन थोड़ा काला होने से क्या होता है भाई? मिसेस खान उसके पास पैसा वैसा था कि नहीं?
हमारे यहाँ तो ये पैसा हो तो चलो ठीक है चल जाएगा। हाँ पैसा है, लेकिन अगर चे वो बहुत ज्यादा पैसे वाला होता है, यानी कि उसके माँ बाप भी बहुत बड़े कोठी बंगले में रहते होते, उधर लेवेस्ट गाड़ियां, तो वो तो फिर आंख बंद कर देती है। माई भी लड़कियां भी कर लेती हैं कि सारी जिंदगी का सुकून मिलेगा, गाड़ियां हैं, ड्राइवर है, खाने पकाने के लिए सर्वेंट्स हैं, फंसा में है, तो वो तो वहां पर तो फिर तो छोटा हो नाटा हो काटा हो कैसा भी हो तो चलेगा चलेगा वहां पे तो। हाँ यहाँ पर तो स्टैंडर्ड्स को देखते हैं, अगर बहुत हाई लेवल का इलीट क्लास का होगा बंदे तो माए भी दे देंगी, हाय हाय सत के वारी होंगी। हाँ। कि हमें इतना सोना मिल रहा है, घर के बच्ची तो को कोठी मिल रही है, तो गाड़ी जाते ही मिल जाएगी। मिसेस खान फिर तो वो लड़का शहजादा लगता है, अगर बैंगलोर वाला हो, गाड़ी शाड़ी हो उसके पास बड़ी सारी। हाँ तो वो जाहिर है, लेकिन वो भी लड़का अच्छा था, कमाता था और सारी जिंदगी कमाता रहता है, इंजीनियर था बाहर, बुरा नहीं था। लेकिन एक लड़की जो मामूली मतलब मिडिल लोअर मिडिल क्लास में जो आती फॉल इन करती है, हाँ। उनके लिए क्या है भाई, कर दो। तुम लोग मुझसे एक्सपेक्ट करते हो क्या दरख्तों पे लड़के में मिसेस खान वो आया था उसको रिफ्यूज कर दे, और कहाँ से मैं भेजूँ लड़के, कहाँ पढ़े लिखे इतने हैं, लड़कियाँ तो पढ़ पढ़ के कहाँ कहाँ बैठी हुई हैं, लड़के नहीं पढ़ते, अब लड़के चले जाते हैं दोस्तों में, माए देखती नहीं है, कंट्रोल ही नहीं कर रही, बाहर सिगरेट पी रहे हैं, चाय पी रहे हैं, वो हुक्का पी रहे हैं, व्हाट इज़ दैट कॉल्ड आई डोंट नो, तो वो सब कुछ ही चल रहा है, वो उनका जो खास पढ़ने का टाइम है वो बाहर लगा रहे हैं। हमारा पॉइंट यही है मिसेस खान के पैसा आपके पास हो तो सब कुछ चल जाता है। अच्छा लड़कियां अगर आपके पास आती है तो उनकी उनकी डिमांड्स क्या होती हैं, लड़कियों की क्या डिमांड्स होती हैं, क्या उनका ये होता है कि गोरा चिट्टा होना चाहिए, या वो कहते हैं नहीं नहीं मिसेस खान आप देखें जो अच्छा किस उसका घर हो, बैंगलो हो, उसके पास बड़ी सारी गाड़ी हो और अयाशी हमें करा सके, मैं घर के बिस्तर पर बैठ के आराम से अपनी जिंदगी इंजॉय कर सकूँ, ऐसी ख्वाहिशात भी आती हैं? ये तो सबकी ख्वाहिश होती है, ऐसी ख्वाहिश तो सबकी होती है, लेकिन लड़कियां आजकल मैंने देखा बड़ी टैलेंटेड हार्ड वर्किंग डेडिकेटेड हैं। हाँ। वो चाहती हैं कि हम किसी पोजीशन पे भी बैठे हुए हों। ठीक, मेरे तो खैर यही है कि भाई एक लड़की पढ़ लिख के एक पोजीशन पे बैठी हो तो वो ज़्यादा खूबसूरत नहीं लगेगा, वो कितना अच्छा लगेगा, वो ज्यादा डोमिनेटिंग अच्छा, होगी। अच्छा मिसेस खान, मिसेस खान हम ना ऐसे बड़े एडवर्टाइजमेंट देखते हैं, बड़ी ऐसी वेबसाइट्स हमें नज़र आती हैं, लड़की का लिखा होता है कि जी काली है, थोड़ी मोटी है, नाटी है, इस टाइप की उसकी हाइट है, और मतलब आप नहीं उसको लाइफ पार्टनर के तौर पर अपने लिए चूज़ कर सकते, मगर बड़ी मालदार है वो, तो कोई खूबसूरत लड़का उसके लिए तैयार हो जाता है कि यार कोई मसला नहीं है, मालदार है तो क्या हुआ, हम शादी कर लेंगे। आपको क्या पता कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है, वो सोच रहा होगा चलो इधर शादी कर लेते हैं, माल दौलत तो मिल जाएगा, चुपचाप एक अच्छी खूबसूरत से भी कर लेंगे, जब माल आएगा तो खूबसूरत। यानी लड़कों के ये रुझानात होते हैं मिसेस खान, लड़कों के ये रुझानात होते हैं कि भाई लड़की ऐसी मिल भी जाए तो कोई मसला नहीं है, शादी वादी कर लेंगे, फिर अपनी मर्जी से भी एक अलग से कर लेंगे। हाँ उसकी गाड़ी वाड़ी लेकर और उसको बेवकूफ बनाकर एक अलग भी रख लेंगे, और होता ही यूं है, वैसे है उसके वैसे पैसे मेरी टीम वाले बड़ा गुस्सा कर रहे हैं कि लड़कियां भी ऐसी होती हैं, लड़के ही नहीं सिर्फ ऐसे होते, लड़कियां भी ऐसी होती हैं कि चलो भी किसी बुड्ढे से शादी कर ली, मालदार हुआ तो कर लेंगे, कोई मसला नहीं है, मालदार से कर लेंगे, बुड्ढा ही है ना, कोई मसला नहीं, काम चल जाएगा हमारा भी। अच्छा मुझे यही कहती हैं, मुझे यही कहती है कि मिसेस खान भले बूढ़ा हो लेकिन पैसे वाला हो, जो सेकंड मैरिज के लिए आएंगी, जो सेकंड मैरिज, ये उम्र निकल जाएगी 35+ हो गई हो, 30+ हो गई हो, लेकिन शादी नहीं हो रही होगी, अच्छी है, स्मार्ट है, कहती है मिसेस खान बूढ़े से भी करवा दे, लेकिन पैसा जरूरी चाहिए, पैसा होगा तो मैं कर लूंगी। ये पैसा तो ऐसा जादू चलाता है कि मतलब आपको समझ ही नहीं आती आपके ख्वाब क्या होते हैं और उसकी हकीकत क्या निकलती है। औरत तो पागल होती है पैसे के पीछे, मर्द पागल होता है हुस्न के पीछे, अब मर्द मालदार भी हो, बूढ़ा भी हो, उसको लड़की भी चाहिए छोटी उम्र की, मगर चाहिए भी खूबसूरत, तो कितनी खूबसूरत बच्चियां इस चीज के लिए एग्री हो जाती हैं कि भी मालदार बूढ़ा है तो मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ। हाँ तैयार है, देयर सो मेनी, मेरे पास बहुत लड़कियां सेकंड मैरिजेस वाली, या जरा सी एज निकल जाती है आफ्टर 30, जैसे कि भले से पैसे वाला हो, थोड़ा एजेड हो, वील एक्सेप्टेड, कम अज कम इजी लाइफ तो अब वो गुजारे ना। अच्छा। कहते हैं अब हम हैसल से नहीं गुजरना चाहते हैं, बिकॉज वेन देर 35 के बाद औरत ढलना शुरू हो जाती है। हाँ, बिल्कुल, हमें तो अल्लाह का शुक्र
कि आजकल लड़कियां डाइटिंग कर करके वो इतनी कमजोर हो गई कि बेड़ा गरक कर लिया आजकल लड़कियों ने। मैं एग्री करती हूँ। अच्छा मिसेस खान, माजिद के साथ हमारे साथ चूंकि कॉलर भी साथ साथ है, मुझे साथ साथ कॉल्स भी लेनी होंगी। यास्मीन साहब हमारे साथ कराची से मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। जी यास्मीन, बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम सरवत। वालेकुम अस्सलाम। जी सरवत, मैं ये कह रही थी कि आजकल जो मैं देख रही हूँ टीवी प्रोग्राम, वो बच्चियाँ उनका बहुत असर लेती हैं। हमें बहुत खूबसूरत चीजें दिखाई जाती हैं और बच्चियाँ चाहती हैं कि उनके पास सब चीजें हों, जबकि कभी कभी ऐसा होता है कि लड़के कम कमा रहे होते। पहले ये होता था कि लड़कियाँ इन चीजों पर नहीं जाती थी। वो इतने प्रोग्राम्स में इतनी ब्यूटी दिखाते हैं, जबकि नॉट एवरीथिंग इज नॉट परफेक्ट इन लाइफ। बिल्कुल, हर किसी के लाइफ इज नॉट बेड ऑफ रोजेस। आपको दोनों को एक साथ मिलकर, और रिस्पेक्ट नहीं रही आज के जो डिवोर्सेस हैं उसको रिस्पेक्ट बहुत जरूरी है। बिल्कुल। और लड़के भी जो हैं उनको भी चाहिए कि वो दूसरी लड़कियों को, क्योंकि ठीक है। थैंक यू सो मच यास्मीन साहब, आपने कराची से कॉल की। अगर बिल्कुल आपने बड़ी प्यारी बात की है कि टीवी चैनल्स पर या शोज़ की आपने बात की है, लेकिन आप इस बात से भी इत्तेफाक करेंगे कि सारे पाकिस्तान में जो हम टॉपिक्स का इंतखाब करते हैं वो उन हकीकतों के ऊपर होते हैं जिनका सामना आप हमें हम सबको करना पड़ता है। तो हम कोशिश करते हैं कि अपने जो हमारे एक्सपर्ट्स हमारे साथ मौजूद होते हैं उनकी कोशिशों की मदद से उन मसाइल का हल निकाल सकें, उन हकीकतों से हम पर्दा उठा सकें, धूल हटा सकें, कि आपको पता चल सके कि जिंदगी बैलेंस्ड होती है। सबसे पहले पाकिस्तान में मुझे एक छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ना होगा। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे गेस्ट हमारे साथ मौजूद रहेंगे, मगर इसके अलावा हमारे साथ बड़े ही इंपॉर्टेंट गेस्ट बाद में भी मौजूद रहेंगे। एक छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। क्या पैसा ही वाकई सब मसाइल का हल होता है? मिसेस खान और नुशाबा मनान तो हमारे साथ मौजूद हैं, मगर स्टूडियो में भी बड़े ही अहम और बड़ी ही प्यारी शख्सियत ने हमें ज्वाइन किया है, जिनको देख के आपको मोटिवेशन मिलेगी, जिनकी बातों से आपको मोटिवेशन मिलेगी और आपको लगेगा कि जिन जगहों से, जिन रास्तों से आप भटके हुए हैं तो वहाँ पर आप सही रास्ते पर कैसे गामजन हो सकते हैं। यहाँ पर मैं बहुत ही वार्मली वेलकम करूँगी सैयद उमेर साहब को। थैंक यू सो मच उमेर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया सबसे पहले पाकिस्तान में। अगर मैं उमेर साहब की बात करूँ तो ये वैष्णवी स्पीकर हैं, अगर मैं कोई मोटिवेशनल स्पीकर हैं, मगर इसके साथ साथ इनकी हॉबीज़ क्या हैं, क्या करते हैं, लाइफ कैसी गुजरती है, किस तरह से आगे बढ़े, कौन कौन सी मुश्किलात फेस करना पड़ी और लाइफ का एक्सपीरियंस इनका, वो तमाम बातें हम उमेर साहब से जानेंगे और यही हमारे साथ शेयर करेंगे। मगर इसके साथ साथ आपको स्टूडियो में दो और गेस्ट बैठे हुए मिलेंगे। ये एक जोड़ी है, इनकी ज़िंदगी का एक्सपीरियंस कैसा रहा, इन्होंने एक दूसरे को चुनने का फ़ैसला क्यों किया और कौन सी खूबियाँ देखीं या कौन सी खामियाँ थी जिन्हें नज़रअंदाज भी किया, ये सारी बातें हम से करेंगे। मगर उससे पहले जिस तरह से अभी मैं इनका तारुफ भी करा दूंगी, बुशरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं और वो मिस्टर अरसलान हमारे साथ मौजूद हैं, शादीशुदा जोड़ा है, इनकी ज़िंदगी से मुतालिक बात करेंगे। मगर मैं मिसेस खान पर जाने से पहले ज़रा उमेर साहब से थोड़ी बात करूंगी ताकि लोगों को अंदाज़ा हो सके कि ज़िंदगी में पैसा ही सब कुछ नहीं होता, आपको आगे बढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश भी चाहिए होती है और सूरत की बजाय सीरत कितनी इंपॉर्टेंट होती है, पैसा इंपॉर्टेंट नहीं होता। अच्छा उमेर साहब, मैं आपसे कोई सवाल शायद ही मुश्किल से करूं, आप यहां पर मौजूद हैं, आपको देखना, आपको अपने सामने पाना या टीवी पर हमारे जो देखने वाले लोग हैं उनको देख के ही आपको बड़ी मोटिवेशन मिल रही होगी। हमारा ये है कि मुश्किलात आपको कौन सी फेस करना पड़ी, चलिए मैं लोगों का क्वेश्चन नहीं करती, आपको मुश्किलात कौन सी फेस करना पड़ी, क्योंकि हमारे यहाँ नॉर्मल हाइट बहुत बड़ी होती है और प्रेफरेंस भी हाइट को दी जाती है, मगर जब मैं आपको देखती हूँ इस किरदार के अंदर तो मुझे खुद पर्सनली लगता है कि शायद हम लोग बड़े छोटे हैं। मुझे लगता है कि हम लोग बड़े छोटे हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं है, ये तो होता है नॉर्मल या नॉर्मल सी बात है कि कोई कुछ कह रहे, हर किसी के देखने का अपना नुकता नज़र होता है, अपनी सोच होती है, लेकिन मुझे सबसे बड़ी जो फेस करना पड़ा था अपनी एजुकेशन को कंटिन्यू रखने के लिए। अच्छा। क्योंकि मैं टेक्सास से बिलोंग करता हूँ, वहाँ पे इतना अच्छे एजुकेशन है नहीं है, स्पेशली पर्सन मेरे जैसा होना, स्पेशली पर्सन के लिए तो अनफॉर्चुनेट हमारे पूरे मुल्क में देख लें तो कोई ऐसे अच्छे इंस्टीट्यूट या फैसिलिटीज़ नहीं हैं यहाँ पर बंदा एजुकेशन मुकम्मल कर सके या कुछ भी ऐसा कर सके। सो लेकिन आपकी सोच पॉजिटिव होना चाहिए, हिम्मत होनी चाहिए, हिम्मत तो असली से काम ले, आपके लिए अदर वेज होते हैं जो आपके लिए है वो आपके अल्लाह ताला पे यकीन होना चाहिए। और मैंने फिर अपनी सारी एजुकेशन जो है प्राइवेट मुकम्मल की, ऑलमोस्ट 10 ईयर्स तक मेरी मामा ने मुझे टीचर लगवा के दिए थे, वो अच्छा, वो घर पे ही आते थे, मैं सिर्फ एग्ज़ाम देने के लिए जाता था। उसके बाद भी मैंने अपने ऑनलाइन एडमिशन लिए,
इंटरनेट को बहुत अच्छा यूज़ किया। तो आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह एजुकेशन मुकम्मल करने के बाद 6 साल से मैं आईटी फील्ड में काम कर रहा हूँ, डिज़ाइनर, वेब डिज़ाइन, आर्टिकल राइटिंग में काम कर रहा हूँ, वेब डिज़ाइनिंग, वेब डेवलपिंग, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, तो काफ़ी कुछ। अच्छा, यानी आपने कहा कि आपके अपने अंदर हिम्मत होनी चाहिए, अपने एहसासात को अपनी कमजोरी नहीं बनने देना चाहिए, मजबूती बनानी चाहिए। हमारा जो मेरे साथ आज टॉपिक है वो है पैसे से रिलेटेड। क्या आप भी समझते हैं कि पैसा आपके पास हो तो आपके सब मसलों का हल निकल आता है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। सबसे पहले यही सोचते हैं, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं। सबसे पहले मेरे ख्याल में पैसे के पीछे भागने के लिए आपको खुद को इतना मजबूत और वहाँ पे ला के खड़ा करना चाहिए कि फेमसिटी, पैसा, दुनिया की हर चीज़ खुद आपके पीछे है। आप अगर पैसे के पीछे भागना शुरू कर देंगे ना, मुझे फेमस होना है, मुझे पैसा चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, सारी ज़िंदगी आप उधर ही भागते रहेंगे। अच्छा, मेरे सब इस तरह से होता है, जब हम रिश्ता जोड़ने की बात करते हैं तो हम एक तो कंपेरिजन होता है, ठीक है, अच्छा लड़का हाइटेड है, अच्छा लड़की की हाइट कितनी है, मतलब दोनों तरफ ही होता है, अच्छा लड़का कितना खूबसूरत है, लड़की कितनी गोरी है, हमारे यहाँ ये भी होता है। मगर हम देखते हैं कि जिस तरह से पैसा आपकी किसी भी खामी को, कमी को ख़त्म कर सकता है, रिश्ता जोड़ने में पैसा कितना इम्पोर्टेंट होता है ये भी आप हमें बताएं। मेरे ख्याल में बहुत बड़ा मीन्स है ये भी। हाँ, मेरे पर्सनल फैमिली में आपको मैं एक्सपीरियंस दो एक्सपीरियंस आपको हाँ हाँ बिल्कुल हमारे साथ शेयर करें। तो है कि मैं बहुत अच्छी लाइफ गुजार रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने खुद अपनी देखा है, मैं नाम मेंशन नहीं कर रहा, मैं भी उनको अच्छा ना लगे। हाँ, नहीं, नहीं, आप नाम मेंशन, लड़की की हाइट और काफ़ी कम है। अच्छा। लेकिन उन जो उनके हस्बैंड उनकी हाइट काफ़ी ज़्यादा है और हेल्दी भी है ना, लेकिन वो फाइनेंशली भी इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है। लेकिन जो लड़की है वो हाई एजुकेटेड है और फाइनेंशली भी स्ट्रॉन्ग है उनकी फैमिली में। लेकिन मेन चीज़ जो होती है ना, आपका जो अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। अगर हर चीज़ में आप परफेक्शन ढूंढना शुरू कर देंगे तो कभी भी ज़िंदगी में किसी मामला में आप कभी लाइफ गुजार नहीं सकते। एट सम पॉइंट थोड़ा सेक्रीफाइस हर चीज़ में होने, उनकी इतनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, इतनी अच्छी लाइफ गुजार रहे हैं कि आप अगर देखें तो आपको बिल्कुल पता ही चलेगा कि कुछ ऐसा है उनकी मसाइल में। और दूसरा है कि एक लड़की है, वो लड़की की एज लड़का तकरीबन 28 साल का होगा, लेकिन उनकी 42 ईयर की लड़की से उन्होंने शादी की। ओके। लेकिन उनकी लाइफ भी बहुत ज़बरदस्त गुजर रही है, मैंने अपने आप खुद देखा। मतलब ये हमें देखने वालों को मिसमैच सा लगता है कि नहीं, नहीं, एज का इतना डिफरेंस हो जाता है। लेकिन आप उनकी शादी मोहब्बत है, पैसा है, क्या चीज़ इसकी वजह है? मेरे ख्याल से मैं अगर पहले जो आपको एक्सपीरियंस बताया ना, मैं खुद बहुत इम्प्रेस हूँ उनके बिहेव से, उनकी फैमिली से, कि आप उन बहुत कम एक तो कोऑपरेटिव हैं, अंडरस्टैंडिंग है उनकी, तो इसलिए उनकी बहुत ज़बरदस्त लाइफ गुजार रहे हैं। बिल्कुल फील आपको नहीं होगा कि एक बहुत ही डिफरेंस है दोनों में। आप हाइट का भी देख लें, आप अगर फाइनेंशली भी देख लें, तो ऐसा कुछ होता नहीं है। लेकिन हमने खुद मोस्टली लोग है बनाया हुआ, हमने खुद ऐसा होना नहीं चाहिए, होना नहीं चाहिए। लेकिन जो बातें आप कर रहे हैं वो हमारे पास बहुत ही रेयर ऐसी मिसालें मौजूद होती हैं जिनको है। हम देख सकते हैं अपनी लाइफ में, मगर मोस्टली हमें वही नज़र आता है कि एट द एंड किसी ना किसी पॉइंट पे पैसा आ जाके गालिब ज़रूर हो जाता है, वो लग्जरी, वो लाइफ, वो गालिब रहती है हमेशा। हमारे साथ चूँकि एक जोड़ी भी मौजूद है तो इनसे इनकी लाइफ का एक्सपीरियंस पूछ लेते हैं। चलें बुशरा, मैं आपसे पूछती हूँ, ख़वातीन लेडीज़ फर्स्ट होती हैं, ठीक है? तो बुशरा मुझे ये बताएँ, आपकी शादी हुई, हर लड़की का ख्वाब होता है कि हस्बैंड मेरा इस तरह से होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, सब क्वालिटीज़ होनी चाहिए। आपने शादी जब की तो कौन सी चीज़ें आपको ज़्यादा पसंद आई? एक्चुअली मैंने सीरत नहीं, सीरत देखी है, मैंने पैसा देखा है और मैंने फेस ब्यूटी नहीं देखी है। चलिए मैं सीरत को ज़रा ढांप देती हूँ, आपने पैसा देखा है, चलिए। देखिए, हर चीज़ के लिए इंसान को पैसे की ज़रूरत पड़ती है लाइफ में। आपने कपड़े लेने, आपने जूता लेना है, खाना पीना है, आगे बच्चे हो जाते हैं, तो उसके लिए भी इंसान को जो है वो पैसे की ज़रूरत पड़ती है। तो इस चीज़ को देखना चाहिए कि क्या जो है वो बंदे का स्टेटस क्या है। अच्छा, स्टेटस के बगैर कुछ भी नहीं है, यानी एक लड़की के लिए स्टेटस सब कुछ होता है। स्टेटस, आपने जो शादी की अरसलान साहब से, वो इसी वजह से की कि इनके पास पैसा था, बिल्कुल आपको एक अच्छी लाइफ दे सकते जी, ठीक है। आगे मेरे बच्चे भी जो है वो अच्छी लाइफ गुजार सकते थे मेरे साथ साथ। अच्छा, यानी कि वो कहते हैं ख्वातीन वाकई ऐसा होता है, कहते हैं कि आने वाले 10 सालों की पहले से प्लानिंग करके बैठ जाती हैं कि हमारे 10 साल आने वाले कैसे गुजरेंगे। अच्छा अरसलान सर, मुझे आपने बताना है कि आपने शादी के चलिए आपके पास तो पैसा था, मतलब आपकी क्या ख्वाहिशात थी कि मेरे पास तो पैसा है, मेरी बीवी ऐसी भी मुझे मिल सकती है? मेरी तो यही ख्वाहिश थी कि बीवी बस देखने में अच्छी हो, मेरी हाइट यानी हो। कहते ना सोनी होनी चाहिए। हाँ, ये कहें आपने कि सोनी होनी चाहिए, गोरी चिट्टी होनी चाहिए बीवी, और मेरी हाइट के मुताबिक मिल जाए।
तो वो मुझे बस ये मेरी ख्वाहिश थी वो पूरी हो गई। अच्छा, इससे ज्यादा मैंने और कुछ नहीं देखा। अच्छा, अभी आपको एक लग्जरी लाइफ दे रहे हैं। जी बिल्कुल, कोई मसला नहीं होने। नहीं, कोई मसला नहीं। नाज नखरे भी उठाते हैं हर चीज। अच्छा, नाज नखरे भी आप उठाते हैं। असलम, ये आपकी सब बातें मान लेती हैं? नहीं, नहीं मानती। नहीं, आपके पास तो पैसा है, क्यों नहीं मानती? बहुत सी ऐसी बातें हैं जो मेरी नहीं मानती, मुझे उल्टा माननी पड़ती। अच्छा, सोनी है ना बेगम, इसलिए शायद आपको माननी पड़ती। सोनी बेगम की बातें माननी पड़ती है। मिसेस खान, मिसेस खान की हमारे पास जो जोड़ी बैठी हुई है यहाँ पर, हमारे साथ बुशरा मौजूद हैं, ये दोनों मतलब इस चीज़ पे इत्तेफाक कर रहे हैं कि एट दी एंड मर्द को सोनी और गोरी रंगत चाहिए और लड़की को पैसा चाहिए। और बुशरा इस चीज़ को कन्फेस कर रही हैं कि उन्होंने पैसा देखते हुए अरसलान साहब से शादी की है। जब आपके पास रिश्ते आते हैं मिसेस खान, आप लोगों को बताती नहीं है मालो दौलत का कुछ नहीं हो सकेगा, उसकी सलाहियतें देखो, उसके अंदर उसका कैरेक्टर देखो, उसकी सीरत देखो, अच्छा है कि नहीं अच्छा, फिर इसके कॉन्सिक्वेंसेस भी हो सकते हैं, फिर भी लड़के या लड़कियां तैयार हो जाते देखा हैं ना। अब आप देखें ना, वो मर्द कितने जूते खा रहा होगा, वो कितना वो अपने मुंह से कह रहा है। अभी तो वो बिल्कुल हल्का फुल्का कह रहा है ना, ये मेरी बात नहीं मानती, वो पता नहीं कितनी इसको अजियत भी देती होगी। अगर आप गोरी चिट्टी औरत लेकर जाएंगे और हसीन औरत लेकर जाएगी तो वो तो अपना नखरा दिखाएगी ना। उसको पता था मेरे मियाँ को तो खूबसूरत बीवी चाहिए, तो वो तो बिस्तर पर बैठ कर कहेगी जा भाई चाय बनाकर भी मेरे लिए ले आ। हाँ। क्या होगा, दोपहर का खाना जाओ वो ऑर्डर कर लो, मंगवा लो, बाहर से मंगवा लो, कुछ भी कर लो, सो इजी ना। तो वो फिर नहिल कर काम नहीं करेगी, वो आपकी इज्जत नहीं करेगी, वो आपकी खिदमत नहीं करेगी, डोंट थिंक। वो तो फिर जूते ही रात दिन खाओगे। अगर तुम एक अच्छी मामूली शक्ल की मतलब एक्सेप्टेबल हो, पढ़ी लिखी हो, समझदार हो, घर की पसंद की भी हो और अच्छी समझदार औरत ले आए, बजाय इसके हुसन हो चिट्टा रंग, वो अपना चिट्टा रंग ही दिखाती रहती है सारी जिंदगी पे। तो पता है हमारी चिट्टे रंग की तो कदर है, चिट्टा ही रंग तो इसने देखना है। वो फिर वो जूते खड़काती फड़काती तो आदमी का दिमाग हो जाता है सही कि मैं कहाँ फंस गया हूँ। औरत अच्छी नहीं लगती। मिसेस खान, ये गोरा रंग जो है ना मर्दों को पागल करने के लिए काफी होता है, बस और कुछ हो ना हो नहीं, गोरा नहीं, चिट्टा रंग होना चाहिए। हम तो इतने खूबसूरत थे, हम तो गोरे चिट्टे सुर्ख सफेद थे, हमारा तो गोल्डन रंग था, हमारी तो कोई कदर ना की किसी ने। इनफैक्ट हमने तो जूते ही खाए। आज का मर्द जो है वो गोरी रंगत में मर मिटने वाला है। जब उसके पास पैसा है तो उसको सोनी बीवी, परी जैसी बीवी चाहिए उसको, वो मिल जाती है, काफी है। वो उसके उसके मुंह से क्या निकल रहा है, उसके मुंह से निकल रहा है ना ये मेरी बात नहीं मानती, मुझे इसकी बातें माननी पड़ती है। अब इसका मतलब समझ लो कि वो जूते भी खाता होगा, हर तरह से दबता होगा, वो दबता होगा। वैसे मुझे भी अभी भी थोड़े से ना दबके दबके हुए लग रहे हैं, वैसे अभी भी मुझे थोड़े डरे डरे से लग रहे हैं, बेगम सीरिया से डर के बैठे हुए हो। आपको टीवी पे भी नजर आ रहा है, मैंने देख ली उनकी सर्वत, जी जी नुशाबा जी रीडिंग कर ली है। जी मिसेस खान ने तो गोरी रंगत वाली आज सारी जो खवातीन या लड़कियां देख रही हैं उनको तो देखिए, हम किसी एक वही वाली बात आ जाती है ना कि बस गोरी रंगत। अगर मिसेस खान आप देखें कि माशाल्लाह हमने ऐसे भी खूबसूरत मर्द हजरात हमारे पास आते हैं, हमने तो बल्कि बेचारे एंड उनके बिजली के झटकों के ऊपर होते हैं, जिनकी खवातीन को इतनी ज्यादा गोरी चिट्टी भी नहीं होती, वो बेचारे सुन रहे होते हैं। ये हम किसी भी देखिए, एक चीज़ मैं आपको बताऊँ कि एक मैं आपको एक बात बताऊं मिसेस खान और सरवत और जो हमारे देखने वाले हैं, एक चीज हमें फिर दोबारा हम वापस आ जाते हैं ह्यूमन लिमिटेशंस के ऊपर। हाँ। नसीब जो एक हमारी किस्मत और फेट का अमल दखल रिश्तों में बहुत ज्यादा होता है। बाज़ों का जो हम हमेशा हमारा एक बिलीव है कि रिश्ते आसमानों पे बनते हैं, वो लोग जो इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं और बजाय इसके कि हमें बाज़ औकात अल्लाह मियां के कामों में भी दखल अंदाजी बहुत ज़्यादा नहीं करनी चाहिए, और बहुत ज़्यादा दखल अंदाजी लाइक आपको क्या आप आसमान अपने आप को आप देख नहीं रहे, चाहे लड़की है चाहे लड़का, सबसे पहले तो अपने गरेबान में ज़रूर झांकना चाहिए कि वेयर यू स्टैंड, और उसके बाद फिर आप दूसरे से एक्सपेक्टेशन। जैसे अब ये कपल है, ये अच्छा कपल है, उन दोनों ने अपने आप को देख लिया, लड़की को पैसा अगर चाहिए था तो उसने पैसे को देखा है। हाँ, लेकिन एक चीज़ उन्होंने बहुत अच्छी की उस बच्ची ने जो ये बैठी हुई है कि मैंने
किरदार को भी देखा है, मैंने किरदार को भी देखा है। जाहिर है कि अगर आज वो चार लाइफ को सिक्योर कर लिया, निशाबा पैसा हो ना तो किरदार वैसे ही बड़ा अच्छा लगना शुरू हो जाता है, होता ही है। नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है सरवत, मैं आपको एक बात बताऊं, हम नहीं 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 ऐसा नहीं है कि अगर कोई बहुत, हमने यहाँ पर ऐसे केसेस देखे हैं कि बाज़ औक़ात जैसे अभी आपने पहले भी कहा कि बहुत हजरात ना अपनी उम्र देखते हैं ना अपने, सिर्फ आप स्टेटस के ऊपर या पैसे के ऊपर आप कम उम्र लड़कियों को या आप बच्चियों को खरीद नहीं सकते, या आपने किसी को कॉन्कर नहीं करना। ये एक टू वे ट्रैफिक है, जो शादी का बंधन है वो जैसे कहते हैं ना दो पहिए, ऐसा नहीं हो सकता कि अन ईवन पहिए जो हैं वो लेकर गाड़ी को चलेंगे, एक पहिया बड़ा लगा दें एक पहिया छोटा लगा दें तो गाड़ी चलेगी। ये बैलेंस होता है, दोनों के अपने अपने रोल्स होते हैं और उन रोल्स के अंदर रहकर जो लोग चलते हैं वो कामयाब होते हैं। थोड़ी देर पहले आपने मीडिया का किरदार का क्या, मीडिया का रोल के ऊपर बात हुई थी, मैं थोड़ा सा उसके ऊपर ऐड अप करूंगी। बिल्कुल ठीक है, मिसेस खान भी एग्री करेंगी, वो जो पहले हमारे जो ड्रामास चल रहे थे गैर मुल्की, वो ढन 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 सास बहू, और वो एंड ये होता था कि मियां बेचारे का अंजाम जब वो रात को घर आता था वही होता था जो ड्रामे में किरदार में मियां का होता था। हाँ। क्योंकि ऐसे जो ड्रामे ये इम्पैक्ट आपके दिमाग के ऊपर करते हैं, आप अडॉप्ट कर लेते हैं। जैसे वो एक मूवी के अंदर एक रोल किया था दिलीप कुमार ने शहजादा सलीम का, वो बड़ा अरसा उस रोल के अंदर रहा था। ऐसा इम्पैक्ट होता है जब आप किसी सिचुएशन के अंदर या ड्रामा, खास कर मैं समझती हूँ कि इनका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है। और हमारी बच्चियाँ जैसे एक कॉलर ने भी पहले इससे पहले कहा था कि वो बड़ा आइडियलाइज कर लेती हैं और मटेरियलाइज होती जा रही हैं ज़्यादा। आप देखिए लड़कों को क्या चाहिए, लड़की के इंचज में वो बताते हैं हमें इतनी इंचज की लंबी और इतनी इंचज चौड़ी, इतने इंच मोटी चाहिए, ये रंग चाहिए, बाल, और वो और आप ये देखिए सबसे बुरी बात ये कि कंप्यूटर के ऊपर ग्राफिक्स निकाले हुए हैं, कंप्यूटराइज्ड ग्राफिक्स जो उनका हकीकत से भी कोई ताल्लुक नहीं है। तो लड़कियां क्या कर रही हैं, वो सर्जरियां करवा रही हैं अपनी बेचारी, कोई नाक छोटी करवा रही है, कोई बाल लंबे करवा रही है, पूरी प्लास्टिक की बनी हुई लड़कियां सामने आ रही हैं। क्यों? क्योंकि आर्टिफिशियल मटेरियलाइज हो रहा है रूह की तरफ, जैसे इन्होंने कहा जो हमारे साहब बैठे हुए हैं, वेयर देर, मैं इनको देख के ये जरूर कहूंगी कि वेयर देर इज अ विल देर इज अ वे। जिस वक्त रूह तक नहीं पहुंचेंगे, देखिए माइंड बॉडी, एक तो दिमाग ने एक्सेप्ट कर लिया, फिर रूह दिल, आपका दिल आ गया, लेकिन अगर दिमाग और दिल के साथ अगर आप रूह को भी मिला लें तो क्या ही बात है। और जो रूहानी रिश्ते ये तो वो बातें हैं जिंदगी और जिंदगी के बाद भी वो कायम रहते हैं। नुशाबा ये तो वो बातें हैं जो मतलब किसी भी किरदार को निखार देती हैं, मगर अनफॉर्चुनेटली अभी हमें इन बातों पे अमल करता हुआ ना तो कोई लड़का नजर आता है ना तो कोई लड़की नजर आती है। पता नहीं हमारी जनरेशन इस तरफ चली गई है या हमारी तरबियत में कोई कमी रह गई है या हमारी गैदरिंग्स इस तरह की हो गई है कि हमें समझ नहीं आ रहा था कि हमें क्या करना होगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहीं करते, ग्रैटिट्यूड नहीं है, ग्रैटिट्यूड नहीं है, शुक्र नहीं है, रिस्पेक्ट नहीं है। जब ये चीजें निकल जाती है ना, जब हसद, बुगज, कीना परवरी, नाशुक्री, इन चीज़ों की कोई माफ़ी नहीं होती। और ऐसा इंसान जो है जिसका कभी हिरस और लालच जो है ना ये अगर बढ़ता जाए, मटेरियलाइज्ड हो जाए सोच, तो वो तो चाहे पैसे में है चाहे खूबसूरती में, ये लालच और जिसको पैसे के ऊपर जो देखेगी, आप बैलेंस करना चाहिए शख्सियत के अंदर। वैसे मैं आपको बताऊं नुशाबा, ना तो आपकी सूरत सदा बरकरार रहती है, ना आपका रंग सदा बरकरार रहता है, और ना ही पैसा आपका सदा बरकरार रहता है। बरकरार रहता है तो आपका किरदार, आपकी सीरत बरकरार रहती है। चूंकि उमर भी हमारे साथ मौजूद है, अच्छा उमर, मतलब आपने एक बड़े जाविये पे, एक बड़े कैनवस पे इस दुनिया की तस्वीर को देखना शुरू किया, बड़े बड़े लोगों से मिले, बहुत सारी बड़ी जगहों पर गए, अहम कॉन्फ्रेंसेस में जाते हैं, अहम लेक्चर्स देते हैं, बहुत सारे लोगों से मिलते हैं, बहुत सारी ख़वातीन से भी मिलते होंगे आप। और कभी आपने आइडियलाइज किया किसी को? दिल तो हर एक के पास होता है, मोहब्बत करने का भी दिल चाहता है, साथी चुनने का भी दिल चाहता है। कभी आपको कोई पसंद आया, कभी सोचा कि मैं अभी तक तो नहीं ऐसा, लेकिन मेरे ख्याल से अगर कुछ भी मैटर नहीं करता, पैसा कोई कैसा है कैसा नहीं, अगर आपकी लाइफ में सुकून नहीं है तो यही मसाइल हैं इस किस्म के कि अंडरस्टैंडिंग नहीं है आपकी, तो कभी भी लाइफ आपकी, जितना आप लाखों रुपये हैं आपके पास, करोड़ों रुपये हैं, या आपकी वाइफ है वो बहुत खूबसूरत है जैसे भी है, तो कभी लाइफ आप सुकून से गुजार नहीं सकेंगे। मैंने पहले भी आपको बताया ना कि मैंने देखा है वो इतनी अच्छी लाइफ गुजार रही हैं कि मैं तो बहुत इंस्पायर होता हूँ उनसे। तो सबसे पहले आप एक पर्सनैलिटी देखें, उनका किरदार देखें, सोच में वो बहुत ही मैटर करता है। पैसा तो आज है आपके पास, मे बी कल ना हो, तो आप एक बहुत खूबसूरत हैं, मे बी अब कल ना हो,
तो ये चीज़ें मैटर बिल्कुल नहीं करती। मेरा बस अच्छा एक चीज़ जो मेरे ख्याल से मैंने काफ़ी नोटिस की है, अब कहीं गैदरिंग में जाता हूँ कहीं भी लोग बोले इसको भी बहुत ज़्यादा लोग नोटिस करते हैं शायद। अच्छा। पर्सनल व्यू से भी ज़्यादा जाके देखो इसकी वाइफ बहुत बंदा हाई बहुत हाइट आई थिंक मेरी पर्सनल ओपिनियन है कि ये भी लोग चीज़ बहुत मैटर करते हैं किसी से भी रिलेशनशिप ट्रैक करने से। अच्छा मैं सब ये मतलब ये रिलेशन ये नहीं, आप यूनिवर्सिटी में देख लें बिल्कुल ठीक है, आपको यूनिवर्सिटी में लव बर्ड्स आराम से नजर आ जाते हैं कहीं भी नजर आ जाते हैं आपको, आप देख लें तो हम वहाँ भी बड़े कमेंट्स पास करते थे कि लड़की तो ऐसे ही है, लड़का बड़ा खूबसूरत है, बड़ा तरस आता है, वो उन चीज़ों को हम ज़्यादा एमर्जी देना शुरू कर दें। ठीक है, अच्छा लास्टली उबैर साहब कोई आप मैसेज कन्वे करना चाहें लोगों को, उनको थोड़ा बताएं कि पैसा सब कुछ नहीं होता, सब मसाइल का हल नहीं होता, अपने किरदार को अपनी सीरत को बुलंद करें, सामने वाले की सीरत को आप लोग देखें, कोई ऐसा मैसेज जो देना चाहें आप? मैं ऑलवेज यही कहता हूँ कि आप अगर पैसे के पीछे भागते रहेंगे तो वो कभी भी आपके बाहर नहीं होगा, खुद को इतना अच्छा स्ट्रॉन्ग बनाएं आप कि आपका नाम रहे हमेशा। अभी मुझसे सवाल करते हैं लोग कि आपकी नज़र में ज़िंदगी क्या है, मेरी पर्सनल ओपिनियन मेरी ज़िंदगी यह है मेरी नज़र में कि आप अगर ना भी कर रहे हैं तो आपका नाम रहे। आप मीडिया पर्सनैलिटी में आप बहुत से लोग देख लें, उन्होंने बहुत अच्छी लाइफ गुजारी है, एट दी एंड आप अगर नोटिस करें तो बहुत ही मुश्किल है, बहुत सारे ऐसे लोग नजर आते हैं, बहुत वंडरफुल मैसेज, बहुत ही खूबसूरत वर्ड्स, बहुत ही खूबसूरत मैसेज, थैंक यू सो मच सैयद उमर साहब आप यहाँ पे तशरीफ लाए। मिसेस खान आप कोई मैसेज कन्वे करना चाहें बिल्कुल मुख्तसर? बस लड़कियों को सोच समझ कर फैसले करने चाहिए, पैसा सब चीज़ें नहीं है, इज्जत भी, पढ़ाई लिखाई, उसका स्टेटस वो कहाँ पे है स्टैंड करता, तो ये सब चीज़ें देखें, पूरा पैकेज कहीं नहीं मिलता, आप कोशिश करें अपना पैकेज बनाने की। तो कहीं ना कहीं पे आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। नुशाबा आप कोई मैसेज देना चाहिए? कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, हर एक हाँ करना पड़ता है, वो आपको करना पड़ता है किसी ना किसी चीज के ऊपर करना पड़ता है। कहूंगी जी रोशाबा जी, देखिए मैं ये चीज़ ज़रूर एडअप करूँगी, छोटी सी बात है कि देखिए एक जो सोसाइटी जितनी बेहरारवी का एक शिकार होती जा रही है, शादी को हमें बहुत ज़्यादा प्रमोट करना है, ये डर हमें नहीं दिखाना, बिल्कुल आपको अपनी ज़ात के ऊपर एतमाद, खुद एतमादी जो माँ बाप अपने बच्चियों को दे देते हैं या बच्चों को देते हैं और किरदार साजी के ऊपर काम करते हैं और उनको ये बता देते हैं कि जो सेल्फ कॉन्सेप्ट के ऊपर बच्चे सामने आते हैं कि शादी ज़रूर ज़रूरी एक अमल है और इसके अंदर आप यही है कि आप एक पैकेज की तरह कुछ चीज़ें होंगी और कुछ चीज़ें नहीं होंगी, जब आप किसी को एक्सेप्ट करें तो उसकी तमाम खूबियों को नहीं खामियों के साथ उसको एक्सेप्ट करें। और अगर हाँ लेकिन ऐसा भी नहीं है कि अब तुमने मर कर ही उस घर से आना है, बच्चियों को ये कह दिया जाए कि तुमने, आपको एक लिमिटेशंस का पता होना चाहिए कि ये हमारी हद है, इसके वे टू से नो आपको ये बताना है कि किस हद तक आपने जाना है और कहाँ तक अब आपने रुक जाना है। तो ये तरबियत अगर माँ बाप करके बच्चियों को दे दें और उनको ये ज़रूर बताएं कि एज ए इंसान लोगों को डील करें, रिश्तों को बुरा ना कहें, ना सास बुरी है ना मियाँ बुरा है, और अगर एज ए इंसान अच्छे इंसान जो मेरे में होते हैं वो कहीं भी जाते हैं वो अच्छे इंसान, और आसानियां बांटे लोगों के लिए ताकि इन रिटर्न आपके पास ठीक है आसानियां आए। ठीक है, थैंक यू निशाबा, हमारे साथ चूंकि यहाँ पे शादीशुदा जोड़ा भी मौजूद है। बुशा आपने आपने भी देखा, अगर इसके साथ साथ आपने पैसा भी अरसलान का देखा कि अरसलान आपको एक लग्जरी लाइफ दे सकते हैं, वो जो बच्चियाँ जो अभी आइडियलाइज करती हैं कि हमारा शौहर ऐसा होना चाहिए, आपको क्या लगता है कौन सी चीज़ आपने नहीं देखी थी और जो बच्चियाँ शादी करने जा रही हैं या अपने ख्यालों में तसव्वुर में किसी का तसव्वुर लिए बैठी हैं मर्द का, उन्हें क्या चीज़ देखनी चाहिए जो आप नहीं देख सकी और अब आपको एक्सपीरियंस होता है कि होना चाहिए था? मेरा एक्सपीरियंस तो यही कहता है कि मैंने तो हर चीज़ देखी है, मैंने पैसा भी देखा है, मैंने किरदार भी देखा है, मुझे अपने मतलब डिसीजन पे कोई नहीं है डाउट या कोई वो नहीं है प्रॉब्लम कि मैंने गलत डिसीजन लिया है। लेकिन जो न्यू जनरेशन उनको चाहिए कि वो पैसे के साथ साथ करेक्टर भी देखें, ठीक है, और हर चीज़ को देखें, ये नहीं कि आप दूसरे बंदे को डिग्रेड कर रहे हो, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच सैयद उमर साहब आप यहाँ पे तशरीफ लाए, बुशरा अरसलान बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच मिसेस खान आपने भी अपना वक्त निकाला है, थैंक यू सुशाबा आप भी तशरीफ लेकर आई। जब हम बात करते हैं रिश्तों को जोड़ने की, पैसे की बात करते हैं, तो यकीनन पैसा सब मसाइल का हल नहीं होता, पैसा ज़रूरी ज़रूर होता है मगर आपके मसाइल का हल नहीं होता। रिश्ता जोड़ने के लिए सूरत नहीं सीरत का इंतखाब कीजिए, क्योंकि सीरत आपकी सदाबहार रहती है, सूरत और पैसा कभी भी हमेशा भी आपके साथ नहीं रहता और ये कभी भी आपका साथ छोड़ सकता है।
کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے صبح سویرے پاکستان سے, اور اپنا فیڈ بیک ہمارے شو سے متعلق ٹویٹر اور فیس بک پیج پر ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی آپ سے. اپنا بہت سا خیال رکھیے, خدا حافظ.